Hey guys, hello and welcome to the day 3 of the workshop of Let's Build Block. So in yesterday day, or let's say yesterday, we learned how to add vertical and horizontal scroll bar at the same time. And we also learned about how to use intent, and using that we created a splash screen. We also learned about nested scroll view, and the use of nested scroll view was so that we can add multiple orientation recycler view. So like we can add it a horizontal recycler view as well, and as well as we can add the vertical recycler view. Okay, so today what we are going to learn is that now today we will add two new activities or pages, that is blog detail and a blog create page. Okay, and then we will see that how we can send data over the intent. Like tomorrow, like yesterday, we learned to how to only just call activity using an intent. But today we will learn that how to call and as well as pass the data over the intent. And then I will introduce you guys to the fragment, and what is a fragment. And then we will learn about what is a fragment life cycles. And at last, we will finish this today days or the workshop by Jetpack Compose Navigation. Okay, so let me stop sharing this site. Okay, and let me come out of. Let me reshare my screen again. And yep, we are here. So let me adjust the size again. Entire screen. So let me just change the font to 3. Yeah. So till yesterday we learned that how to add how to add the splash screen. So yesterday we finished our project till with the splash screen 3 second delay, and then the our main page, and we have two recycler view, the horizontal one and the vertical one. Okay, so today first let's start by adding two new activities. So to add the activity, as we learned yesterday, that you need to go in your Java, and inside your com for example .bloggy folder, right click on it. Okay, just right click on it and go to new, and then select go to activity. And then over here, don't select the basic activity. Okay, if you guys select the basic activity now, so what will happen is that now your the Android Studio will create the navigation component by itself. Okay, so wo jo hai navigation component by default bana dega. We don't want that right now. We just want our empty activity. Okay, so just click on empty activity, and then let's name it. We will name it as blog detail. Okay, we will name our activity as blog detail. And our layout name would be activity.detail. Okay, package would be .com.example.bloggy, and source language is Kotlin. And then once everything is verified, just click on finish. Okay, so it is generating our resource, and our Gradle project sync has been started. Let me hide this. And till okay, so it's till it's getting our project is getting sync. Are you guys ready with laptop on your side? At your side, like if yes, then type yes in the chat box, yes or no. And also one thing, is my voice cracking like yesterday? Like many of you guys were complaining yesterday that my voice is cracking. So is it cracking today also? Or is it okay? Just chat. No, no. Okay, not cracking, yeah. So see, our activity has been created, our blog details. Now the second activity we are going to create is what? Create page. Okay, so same, right click, new activity, and then select the empty activity. Okay, and you can see that by default we have so many activities. We have login activity, we have fragment, and many more things. Okay, yeah, yeah, I'm waiting for that. So if you're done for the video side, just type yes so that I can proceed.
Yeah, so you're done. Okay, so again, right click new and then select activity and then go and select what empty activity. Don't select busy activity. I'm repeating again, don't select busy activity, select empty activity and click on it. And it will ask you the activity name. Again, the same thing, we will name it as create page. Okay, we will name it as create page and then generate the layout file. Our layout file would be named as create_activity_create_page and the package name is okay and then a Kotlin and then finish. So now our Gradle project sync has been started. Let's just wait till it gets synced. Gradle and yeah, it's done. So yesterday we learned that in our splash screen that we use our post delay handle, like we use post delay to delay indentation call. But today what we're going to do is that we will not use our post delay. Today I will show you guys that how you can, you know, just call your how we will call a blog detail view. We will call the blog detail page by clicking on any of this card, like this. We have this many card now. So if the user click on any of this one card, then our blog detail page should open. Otherwise it should not open. Okay. And also we will add, you know what, we will add a floating button over here at the bottom right, so that whenever a user click on that button, then only the create page starts. Okay, so first let's start by adding the floating button. So redirect to your layout, to your activity main.xml file. Okay, and over here, change to design view. And over here, inside the palette, select button. And inside this button, at the very end, you will find floating action button. Okay, so jaisa ki aapko maloom hoga ki bahut time aapne dekha hoga ki बॉटम हमारे जब नीचे में बटन रहता है छोटा सा, सो वो एक्चुअल में फ्लोटिंग एक्शन बटन होता है. सो फ्लोटिंग एक्शन बटन एंड आपका नॉर्मल बटन, इसमें थोड़ा डिफरेंस रहता है. वो डिफरेंस अगर आपको जानना है तो यू कैन गूगल इट, बट ज़्यादातर अगर कॉमन भाषा में बोले ना, दोनों एक ही समान है, दोनों में ज़्यादा इतना डिफरेंस नहीं है. एंड सेकेंड थिंग इज ना गाइस, याद रखना जो आपका फ्लोटिंग एक्शन बटन है ना, वो आपके नेस्टेड स्क्रॉल व्यू में नहीं आना चाहिए. ठीक है, आना चाहिए आपके कंस्टेंट लेआउट के अंदर. किस में आना चाहिए? वो कंस्टेंट लेआउट के अंदर. अभी आप बोलोगे कि क्यों नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर नहीं आना चाहिए. अगर आप अपने इस बटन को नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर रखोगे ना, तो आपका बटन भी साथ में स्क्रॉल होगा. लाइक आपने कभी ऐसा देखा है कि जो जो एप्लीकेशन होता है उसके ना बटन जो होता है आपका, लाइक फॉर एग्जाम्पल आप गूगल मैप को कह लीजिए, तो गूगल मैप के अंदर रहता है ना नीचे टॉप बॉटम राइट साइड कॉर्नर पे एक बटन जहाँ आप क्लिक करते हो जूम करता है. तो कभी आपने ऐसा देखा है कि आप गूगल मैप में घूम रहे एंड जो आपका बटन है वो भी आपके साथ में घूम नहीं ना, वो बटन अपनी जगह स्टिक रहता है एंड जो बस मैप होता है वो मैप हिलता रहता है. राइट, सो यही है रीजन जो हम हमारे फ्लोटिंग एक्शन बटन को नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर रख रहे नहीं है. अगर हम इसको नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर रख देंगे ना, सो ये जो हमारा, लेट मी जस्ट कैंसिल इट अगेन. सो अगर हम इसे रख देंगे ना नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर, सो ये कहाँ आएगा? ये हमारा बटन रहेगा ना, पहले लेटेस्ट आर्टिकल लिखाएगा. हाँ, फिर उसके बाद ये वाला रिसाइकल व्यू लिखाएगा, हमारा हॉरिजॉन्टल रिसाइकल व्यू. उसके बाद वो अदर आर्टिकल लिखाएगा, उसके बाद हमारा ये वर्टिकल रिसाइकल व्यू लिखाएगा. एक बार जब वर्टिकल रिसाइकल व्यू पूरा हो जाएगा ना लोड, तो उसके बाद वो जो है लिखाएगा बटन, कब हमारा फ्लोटिंग एक्शन बटन. ये कब होगा? जब आप उस फ्लोटिंग एक्शन बटन को रखेंगे नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर. लेकिन हम लोग नहीं रखेंगे नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर, हम लोग क्या करेंगे, हम चाहेंगे कि ये अपनी एक जगह में स्टिक रहे, वहां से हिले नहीं. उसके लिए क्या करना है, ऑफिस से गो इन बटन, इन योर पैलेट सेक्शन सेलेक्ट बटन, सेलेक्ट फ्लोटिंग एक्शन बटन. एंड इसको ना भी ऐसा डायरेक्टली ड्रैग मत करो, ठीक है, इसे ना यहाँ पे ड्रैग ना करो, इसको ड्रैग कीजिए यहाँ पे. तो ये क्या करेगा, ये जो है आप जो है कंपोनेंट ट्री के अंदर भी जो रहते हैं व्यूज या बटन जो होता है, जो भी आपके जितने भी व्यूज है, आप कंपोनेंट ट्री के अंदर भी लाके उन्हें कर सकते हो. अभी इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें और इसमें ये डिफरेंस है कि आप यहाँ पे बताते हो कंपोनेंट ट्री में, जब अपने बटन को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हो ना, तो आप उसको बता दो कि हाँ मुझे ये इसके अंदर चाहिए. लाइक जैसे कि यहाँ पे देखो ना, हमारे में ट्री है, हमारे में ट्री क्या है कि कंस्ट्रेंट लेआउट है. ठीक है, कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर नेस्टेड स्क्रॉल व्यू है, एंड देन नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर लीनियर लेआउट है, एंड देन उस लीनियर लेआउट के ना हमारे सारे व्यू है. राइट, तो क्या एक ट्री बना है ना. सो
ये का तो कंपोनेंट में अगर ड्रैग एंड ड्रॉप हो जाए तो उसका ये काम आता है, ठीक है। सो मैं क्या करूंगा, मैं इसको ड्रैग करूंगा एंड कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर, ठीक है, नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के ऊपर कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर मैं इसे ड्रॉप करूंगा। अब जैसे मैं इसको ड्रॉप किया तो ये मुझे बोला कि भाई रिसोर्स बता। अभी रिसोर्स उसने इसलिए बोला क्योंकि बाय डिफॉल्ट आपका जो रहता है फ्लोटिंग एक्शन बटन, इसके अंदर एक इमेज आती है, लाइक ये हर इन बटन के अंदर एक इमेज होती है, और वो इमेज क्या हम रखेंगे, हम लोग हम रखेंगे इमेज प्लस की। सो आपके है ना बाय डिफॉल्ट ड्रॉएबल में अगर आप ऊपर सर्च करोगे ना प्लस, ठीक है, अगर सर्च करोगे प्लस तो नहीं आया कुछ, लेट मी ऐड ऐड का है कुछ, हाँ। सो जैसे आप ऊपर यहाँ आप जैसे आप पिक रिसोर्स में जाओगे तो यहाँ पे आप लिखोगे ऐड। सो हमारे एंड्रॉयड के अंदर बाय डिफॉल्ट ही दो ऐड के आइकन है, ठीक है। अभी जो भी आपको अच्छा लगा वो चूज कर लीजिए, मैं जाऊंगा नीचे वाला, क्यों, क्योंकि ऊपर वाला गंदा लगता है ना यार, तो ग्रीन टाइप का है ना, लाइक इट्स नॉट माई टेस्ट, नॉट माई स्टाइल। तो मैं सेलेक्ट करूंगा क्या, आई सी मेन्यू एड, ठीक है, इसको मैं सेलेक्ट किया एंड देन आई विल क्लिक ऑन ओके, ठीक है। जैसे ही मैं ओके में क्लिक किया तो यहाँ पे फ्लोटिंग एक्शन बटन आ गया, और ये फ्लोटिंग एक्शन बटन कहाँ है, ये अभी ऊपर है। सो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको ऐसा नीचे लाओ, ड्रैग करो, यहाँ पे नीचे रखो, ठीक है, एंड देन ये, अरे ये अंदर चला गया, वापस बाहर लाओ सारे को, एंड कहाँ है रे, कहाँ रे, हाँ, सो वो नीचे है। सो इसे क्या करो, इसको राइट दो, राइट राइट कंस्ट्रेंट दो एंड देन बॉटम कंस्ट्रेंट दो, ठीक है। जिसे हमें राइट कंस्ट्रेंट बॉटम कंस्ट्रेंट दिया, ये नीचे आ गया, एंड देन इसको कर दो क्या 0 dB, ठीक है, 0 करो एंड देन एंटर। सो क्या किया मैंने, मैंने फ्लोट में पैलेट में गया, पैलेट से जाके फ्लोटिंग एक्शन बटन को मैंने ट्रैक करके कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर ड्रॉप किया, ठीक है, नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर नहीं ड्रॉप किया, एंड देन उसके बाद मैंने उसको कंस्ट्रेंट लेआउट से कंस्ट्रेंट दे दिया, ठीक है, क्या 0 dB 0 dB। सो इतना अभी तक किसका हुआ है, लाइक वी हैव फैदा नीरी यश, आप लोग का इतना तलक हो गया, हैव यू गाइस एडेड फ्लोट एक्शन बटन टू योर व्यू, या ओके ग्रेट डूइंग ओके, एंड इफ यू गाइस आर वाचिंग दिस ऑन यूट्यूब जस्ट फॉरवर्ड टू 20 seconds, ओके, जब तक मैं बोलता नहीं तब तक फॉरवर्ड करते जाओ, सॉरी क्लास, ओके ओके। सो शेखर ज्वाइन लेट, सो शेखर हमने ज्यादा कुछ नहीं किया है, सो कमिंग बैक टू अवर एजेंडा, सो आज का जो एजेंडा है शेखर हमारा वो ये है कि हम लोग हमारे मेन पे हमारा जो एक्टिविटी है, हमारा जो ब्लॉग ऐप है, हम इसके अंदर ब्लॉग डिटेल का पेज एंड ब्लॉग क्रिएटर का पेज ऐड कर रहे हैं। देन हमने कल देखा था कि हम कैसा इंटेंट के जरिए एक पेज से दूसरे पेज को एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी में कैसा जंप करते हैं, ठीक है, लाइक कॉल करके कैसा करते हैं उनको, तो आज हम क्या करेंगे, आज हम इंस्टेड ऑफ कॉलिंग हम लोग साथ में हम लोग दूसरे पेज को एक्टिविटी को कॉल भी करेंगे, साथ ही में हम लोग कुछ डेटा भी पास करेंगे ओवर इंटेंट, एंड देन थर्ड आई विल इंट्रोड्यूस यू गाइस टू फ्रेगमेंट, कि फ्रेगमेंट क्या होता है एंड फ्रेगमेंट वर्सेस एक्टिविटी की हम क्यों हम लोग फ्रेगमेंट चूज करते हैं ओवर एक्टिविटी, एंड देन मैं आपको बताऊंगी फ्रेगमेंट की लाइफ साइकिल क्या होती है, लाइक एंड देन एट लास्ट आई विल फिनिश वर्कशॉप विद जेटपैक कंपोज नेविगेशन, ठीक है। सो हमने क्या किया था, हम लोग हमारा एप्लीकेशन खोला था, वही हम लोग जो है com.example.blogging के अंदर राइट क्लिक किए थे, वी वेंट टू न्यू एंड देन वी हम एक्टिविटी में गए थे, एंड यहाँ से हम लोग ने एक एम्प्टी एक्टिविटी, ठीक है, डोंट सेलेक्ट बेसिक एक्टिविटी, बहुत से लोग जो होते हैं स्टार्टिंग में बेसिक एक्टिविटी चूज करते हैं, मैंने भी किया था, जब आप बेसिक एक्टिविटी चूज करते हो ना तो ये जो आपका एंड्रॉइड स्टूडियो है, ये आपका पूरा का पूरा जो होता है ना फोल्डर का स्ट्रक्चरिंग वो पूरा का पूरा चेक नहीं देता, लाइक वो नेविगेशन ला देगा, वो मैप ला देगा, लाइक बहुत चीज ला देगा जो आपको समझेगा भी नहीं। सो उसके लिए सेलेक्ट एम्प्टी एक्टिविटी, ठीक है, लाइक अभी आप लोग सब बिगनर में है, सेलेक्ट एम्प्टी एक्टिविटी एंड देन एम्प्टी एक्टिविटी के बाद हम लोग ने दो एक्टिविटी बनाया, हमने बनाया था ब्लॉग डिटेल एंड हमने बनाया था क्रिएट पेज। सो यहाँ पे वो नाम लिख दो, लाइक यहाँ पे मैं लिखता क्या ब्लॉग डिटेल, यहाँ पे फिर मेरा जो था एक्टिविटी का लेआउट का नाम दिया था, एंड देन मैंने सेलेक्ट किया क्या मेरा पैकेज नेम ये है, एंड देन आई सेलेक्टेड माय लैंग्वेज, एंड देन अभी यहाँ पे मेरा नहीं होगा, यहाँ पे मैं फिनिश नहीं कर पाऊंगा, क्यों, क्योंकि मैंने पहले से ही दो एक्टिविटी बना के रखा है, ठीक है। तो आप शेखर आप भी इतना कर लीजिए, लाइक इजी है, लाइक राइट क्लिक नाम फटाफट लिखो, एंड देन सेकंड थिंग हमने क्या किया था, हम लोग ने फ्लोटिंग एक्शन बटन में डाला था, क्यों, क्योंकि जब यूजर जो है वो फ्लोटिंग एक्शन बटन में क्लिक करेगा तो ही हम चाहते हैं कि हमारा क्रिएट पेज का जो है एक्टिविटी वो लॉन्च हुए। अभी तक क्या हो रहा था, हम लोग बिना कोई बटन पे क्लिक किए हम लोग एक इंटेंट से एक एक्टिविटी दूसरी एक्टिविटी में जंप कर रहे थे, लेकिन आज हम लोग ऐसा ऑटोमेटिकली नहीं जंप करेंगे, हम लोग जंप करेंगे कब, जब सेट ऑन क्लिक फंक्शन आएगा, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या किया, हमने फ्लोटिंग एक्शन बटन सेलेक्ट किया, हमने फ्लोटिंग एक्शन बटन को
कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर, ठीक है, डोंट पुट इट इनसाइड नेस्टेड, डोंट पुट इट इनसाइड नेस्टेड स्क्रॉल व्यू। नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर हम लोग नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर इसलिए रखते हैं क्योंकि अगर आप अपने इस 14 एक्शन बटन को नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर रखोगे ना, सो क्या करेगा वो जो है, पहला वो जो है लेटेस्ट एक्टिविटी दिखाएगा, उसके बाद आपको ये हॉरिजॉन्टल रिसाइकल व्यू दिखाएगा, उसके बाद इट विल शो यू द अदर एक्टिविटी टेक्स्ट व्यू, एंड देन हमारा ये वर्टिकल रिसाइकल व्यू, एंड देन उसके बाद नीचे बटन आएगा। अब ये थोड़ा अजीब लगता है ना कि इतना नीचे आके बटन क्लिक करना, एंड ऑल्सो अगर आपने गूगल मैप यूज लाइक गूगल मैप सब यूज करते हैं तो कैसा जब आप गूगल मैप पे हॉर करते हो लाइक मूव करते हो तो नीचे जूम का बटन रहता है वो हिलता है क्या, नहीं ना, वो अपनी जगह में फिक्स रहता है। तो सिमिलरली अगर हमें हमारा बटन को फिक्स रखने का है तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें उसके लिए उसे कंस्टेंट लेआउट के अंडर रखना पड़ेगा, ठीक है, हमें उसे कंस्टेंट लेआउट के अंडर रखा। और जैसी और एक और बात, यू नो लेट मी जस्ट शो यू अगेन दैट हाउ टू ऐड अ डायनेमिक ऐड डिलीट कर देता सर, हमें ये अगला व्यू डिलीट कर देता। तो ये ब्लॉग हो गया फ्लोटिंग, ठीक है, सो कैसे कहते हैं फ्लोटिंग एक्शन बटन को ऐड, आप फ्लोटिंग एक्शन बटन को लीजिए, डोंट जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप इट ओवर हियर, ठीक है, यहाँ अगर यहाँ पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे ना सो वो बाय डिफॉल्ट नेचुरल स्क्रॉल व्यू के अंदर डालेगा। सो अगर आपको एक व्यू से दूसरे व्यू में डालने का, लाइक एक व्यू ग्रुप से दूसरे व्यू ग्रुप में अगर आपको अपना व्यू डालना है तो उसके लिए यू हैव टू यूज कंपोनेंट्री, ठीक है। सो यहाँ पे जो कंपोनेंट्री है, यहाँ पे आप इसको जो है कंस्टेंट लेआउट पे जो होल्ड करोगे ना तो यहाँ पे बोलेगा कि भाई तेरे को डालने का कंस्टेंट लेआउट में, हम बोलेंगे हाँ, एंड जिसे आप उसे ड्रॉप करोगे वो ऑटोमेटिकली आपसे रिसोर्स मांगेगा। अब रिसोर्स क्यों मांगेगा ये, क्योंकि फ्लोटिंग एक्शन बटन क्या है ना, बाय डिफॉल्ट एक इमेज आता है, जैसा कैसा ना हमारे नॉर्मल जो बटन था उसमें हम टेक्स्ट लिखते थे, लाइक अगर आप फर्स्ट सेकंड वर्कशॉप बैठे होगे तो वहाँ पे जब हमने जो बटन था हमारा उसके अंदर हमने टेक्स्ट लिखा था ना कैलकुलेट, फ्लोटिंग एक्शन बटन के अंदर अब टेक्स्ट नहीं आता है, इसके अंदर आता है इमेजेस, ठीक है। सो अभी मुझे एक एडिंग के लिए इमेज चाहिए, तो उसके लिए क्या करूँगा मैं, यहाँ ऊपर पिक रिसोर्सेज से ना मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा ऐड, जैसे ही मैं ऐड में जाऊंगा यहाँ पे मेरे को आएगा बटन आई सी मेन्यू ऐड, इसमें जब मैं सेलेक्ट करूंगा एंड आई विल क्लिक ऑन ओके, सो मेरा बटन आ गया यहाँ पे। अब मैं क्या करूंगा, मैं वही जो कंस्टेंट जैसे कंस्टेंट लेआउट यूज करते हैं, मैं इसका बॉटम कंस्टेंट करूंगा पैरेंट का बॉटम, एंड इसका राइट कंस्टेंट करूंगा पैरेंट का राइट, उससे क्या आएगा ये मेरे टॉप राइट में आ गया, ठीक है। सो शेख समझा ना आपको कि क्या किया अभी तक, आई विल जस्ट फॉलो अप एंड निधि, ओके दैट्स ग्रेट निधि का भी हो गया डन, ठीक है। लेकिन अभी क्या है ना इशू हमारे में ये कि देखो ना, ये हमारा कंस्ट्रेंट लेआउट है, हमारा फ्लोटिंग एक्शन बटन है, कैसा एकदम स्क्रीन से चिपका हुआ है। सो इसको क्या करते हैं, हम इसको थोड़ा दूर करते हैं, लाइक इसको थोड़ा मार्जिन देते हैं। तो मार्जिन कैसे देने का, वही जो कंस्ट्रेंट लेआउट है इसको जीरो की जगह कर दो 10, ठीक है, 10 कर दो, कहते क्या ये थोड़ा ओपन 10 आ जाएगा, एंड देन या। सो इतना करने के बाद अभी जब आप अपना एप्लीकेशन रन करोगे तो शायद रनिंग करेगा, एरर दिखा रहा है मुझे, एरर क्या दिखा रहा है, दिस आइटम मे नॉट बी लेबल रीडेबल बाय स्क्रीन रीडर। तो अभी देखो यहाँ पे इसने दिया नो स्पीकर टेक्स्ट प्रेजेंट, तो उसके लिए क्या करो, इस पर क्लिक करो बस इग्नोर में, ठीक है, यानी इग्नोर में क्लिक किया एंड डन या। सो अभी जब अपना एप्लीकेशन को रन करेंगे, लेट मी सेलेक्ट माय पिक्सल 4, ठीक है, सो मैं रन किया, जब इसे अभी रन करूँगा ना सो इसी थोड़ा टाइम लेगा करने में, ठीक है, मेरा गेटर व्यू रन हो रहा है, लेट मी कम बैक, हमारा जो है ये लॉन्च हो गया, ठीक है। सो अभी हमारा स्प्लैश स्क्रीन आया, वो 3 सेकंड रुके, काफी 3 सेकंड रुकने के बाद अभी यहाँ देख सकते हैं आप कि हमारा
फ्लोट बटन आ गया, लेकिन अभी जब उसमें क्लिक करूंगा मैं तो कुछ हो रहा नहीं है। तो अभी कुछ करने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे कि इसके अंदर मुझे इंटेंट डालना पड़ेगा। अभी लेट्स टॉक अबाउट इंटेंट, ठीक है। सॉरी नो, बिफोर टॉकिंग अबाउट इंटेंट हम लोग क्या कहते हैं, तभी वो तो ही देखेगा। सो इंटेंट क्या है, सो लाइक कल, अरे नहीं हमने इंटेंट कल कवर कर दिया, रियली सॉरी फॉर दैट, रियली सॉरी, मेमोरी वीक हो रही यार, ठीक है। सभी क्या कहते हैं हम लोग जो है एक्टिविटी क्रिएट पेज में आते हैं, हम लोग जस्ट अभी दिखाते, हम लोग जो है अभी बस एक टेक्स्ट टू डालते हैं ताकि हमें मालूम पड़े कि हाँ हमारा जो कोडिंग है वो सही चल रहा है। तो मैं इसको एकदम बीच में ला दूंगा, ठीक है। ऐसे यहाँ पे लाया, ऐसे यहाँ पे लाया, इसको टॉप एंड देन इसको, ठीक है। सो लाइक मैंने कुछ नहीं किया, मैंने बस क्रिएट व्यू पेज के अंदर जो कि हमारा जो कि एक्टिविटी क्रिएट पेज था इसके डॉट एक्सएमएल के अंदर मैंने बस एक टेक्स्ट टू डाल दिया, और टेक्स्ट टू जो नॉर्मल था उसको मैंने हर जगह कैसे लेआउट दे दिया। अब मैं जाऊंगा कहाँ पे, मैं जाऊंगा हमारे मेन एक्टिविटी डॉट के टी में। अभी यहाँ पे क्या करूंगा, अभी जैसा आपको याद होगा कल हम लोगों ने यूज किया था बाइंडिंग टू गेट ऑल ऑफ दिस का स्टफ, जस्ट अ मिनट, क्या हो गया ये, एक मिनट गाइस, मेरा ना सीन इम्यूलेटर मैंने ऑन किया, साथ में यू नो गूगल टैब ऑन किया है, तो ये थोड़ा कभी कभार एरर देता है। हाँ ठीक है। सो हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग पहले यूजिंग बाइंडिंग व्यू बाइंडिंग हम लोग फ्लोट एक्शन बटन को पकड़ते हैं, और या आपको याद होगा कल मैंने बताया था कि बाइंडिंग क्या होता है, लाइक वो जो आपका लेआउट पेज होता है उसको पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर देता है, ताकि आपको बार बार फाइंड व्यू बाय आईडी करने की जरूरत नहीं है। आप जस्ट यू नो यूजिंग बाइंडिंग एंड यूजिंग आप उसकी यूजिंग द आईडी आप डायरेक्टली उसे बुला दोगे। सो उसके पहले क्या करना पड़ेगा मुझे ना, कि नो कमिंग बैक टू एक्टिविटी मेन, पहले जो है हम लोग इस बटन को हम लोग एक दे देते हैं, आईडी देते हैं बटन को, ताकि हमसे कॉल कर पाए। इसमें आईडी देता हूँ क्या, क्रिएट बटन, ठीक है, क्रिएट बीटीएन, मैं सेव किया एंड हाँ। सो अभी जैसे मैं आईडी चेंज करूँगा बोलेगा रीफैक्टर करना है क्या, मैं बोला हाँ रीनेम करना है मुझे, एंड मेरा इसका आईडी चेंज हो गया। अभी कमिंग बैक टू मेन एक्टिविटी डॉट के टी, यहाँ से मैं क्या करूँगा, लेट मी जस्ट क्रिएट अ वेरिएबल वाज क्रिएट BTN, ठीक है, क्रिएट BTN, और हाँ क्रिएट BTN इक्वल टू क्या होगा, बाइंडिंग। सो लाइक ये बेसिक स्टफ है जो अभी तक आप लोग शायद मालूम, आप लोग को मालूम हो क्या होगा ये सब। तो मैंने क्रिएट फ्लोट एक्शन बटन को मैंने ले लिया, एंड अभी फ्लोट एक्शन बटन के अंदर है ना एक फंक्शन है, वो फंक्शन का नाम है क्या, सेट ऑन क्लिक लिसनर, ये सेट ऑन क्लिक लिसनर। अभी ये सेट ऑन क्लिक लिसनर क्या है, आप जब भी इस यूजर की जो बटन है, जब भी इस बटन में क्लिक करोगे ना, सो जो भी ये सेट ऑन क्लिक लिसनर में होगा, जो भी आप इस सेट ऑन क्लिक लिसनर के अंदर लिखोगे वो सब कुछ एग्जीक्यूट होगा। लाइक हमने जो था हमारा लेट्स बिल्ड योर फर्स्ट ऐप में हमने किया था, तो सेम जो जो उस बटन का था ना सेट ऑन क्लिक लिसनर, ये सेम उसका ही है, ठीक है। लाइक ऑब्वियसली बात है, क्योंकि फ्लोटिंग एक्शन भी जो बटन नहीं है वो, लाइक कुछ ज्यादा यू नो बड़ी चीज नहीं है। तो हम पहले क्या कहते हैं, हम लोग सबसे पहला एक इंटेंट बनाते हैं, ठीक है। हम लोग है ना एक इंटेंट का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, तो उसका वेरिएबल बनाओ वाल इंटेंट इक्वल टू क्या, आई एन पी इंटेंट, एंड इसके अंदर पास क्या करना है, इसके अंदर पास करना है इसको मुझे बुलाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम पहले चेक करते हैं कि हमने लास्ट टाइम कैसा बनाया था, जो हमारा स्प्लैश स्क्रीन था, हमने देखो उसमें कैसा बनाए थे, हम लोगों ने इंटेंट बुलाया था, हमने इंटेंट का फंक्शन बनाए थे, हमने उसके अंदर कॉन्टेक्स्ट पास किया था। अभी सिंस हम लोग एक्टिविटी के अंदर जो हमारा कॉन्टेक्स्ट क्या होगा, दिस, ठीक है। अभी कॉन्टेक्स्ट क्या था, कॉन्टेक्स्ट इज नथिंग बट सेम है आपके होटल के अंदर रिसेप्शनिस्ट की, उसको उसके बाद अगर आपको कोई चीज़ पूछनी होगी उसको कि ये चीज़ कहाँ है, ये चीज़ कहाँ है, आप कहाँ जाते हो रिसेप्शन के पास, तो कॉन्टेक्स्ट भी वही सेम चीज़ है। एंड देन हमें पहले दिस के बाद हमने पास किया था क्या, कि कौन सी एक्टिविटी को बुलाना है, एंड देन वी कन्वर्टेड इट टू जावा क्लास, ठीक है। एंड देन उसके बाद हमने क्या किया था, हमने बुलाया था स्टार एक्टिविटी, ठीक है। सो हमने इतना काम किया था, सो हम ये सेम करते हैं अभी, ठीक है। हमें मेन एक्टिविटी वापस आया, यहाँ पे वापस पास करूंगा क्या, दिस कॉमा, अभी हमें कौन सी एक्टिविटी बुलाने का है, हमें बुलाना है क्रिएट पेज, ठीक है, हमें बुलाना है क्रिएट पेज। सो मैं जाऊँगा किसमें, क्रिएट पेज, एंड देन ऑब्वियस है क्या, डबल दो बार डबल कोलन एंड देन क्लास डॉट जावा, ठीक है। इतना करने के बाद क्या, वही सेम स्टार्ट एक्टिविटी एंड देन इंटेंट, ठीक है। सो इतना
इतना ज्यादा आप लोगों को समझाने कि क्या किया, क्योंकि मैंने जस्ट कल का रिवाइज किया हूँ कि कल जो हमने किया था हमने वही सेम चीज किया, लेकिन इंस्टेड ऑफ यूजिंग ऑन डिले हमने यूज किया सेट ऑन क्लिक लिसनर। सो समझाना आप लोगों चैट टाइप यस और नो, या ठीक समझ में। सो अब सो हम लोग वापस अपना ऐप रन करते हैं एंड इट विल टेक सम टाइम अगेन, क्योंकि लेट मी टेस्ट मेरा टास्क मैनेजर में कितना सब यूज हो रहा है। So, मैं आपको ऑफिस दिखाता हूँ रीजन जो मैं बोलता हूँ कि नहीं यूज करने का दिस इम्यूलेटर। मेरा i3 है 8 GB रैम एंड यू कैन सी द परसेंटेज ऑफ माय रिसोर्सेज यूज। सो ये है रीजन, डोंट यूज इम्यूलेटर, ठीक है, यूज फिजिकल डिवाइस। तो ब्लॉग ही ऑफिस से खुला एंड हाँ, तो अब के बाद जब मैं क्लिक करूंगा बटन में, सो जैसे मैं बटन में क्लिक करूंगा मेरा देखिए क्रिएट पेज खुल गया, देखा आपने। और लेकिन और मैं जैसे बैक जाऊंगा तो वापिस से मैं आ गया अपने इस ब्लॉग ही पेज में, ठीक है। सो ये है हमारा क्रिएट पेज का सब एंड ऑल एंड हाँ, तो अभी क्रिएट पेज खुल गया तभी चलो हम लोग क्रिएट पेज को बना लेते हैं, ठीक है। लेट्स नो जस्ट स्टार्ट क्रिएटिंग क्रिएट पेज। सो क्रिएट पेज देखो अभी जो है मैं इमेजेस लूंगा नहीं, हम लोग जो है अभी इमेज का बटन डालेंगे नहीं, इमेज का बटन कभी और डालेंगे क्योंकि वो थोड़ा इमेज कॉलिंग करना है काइंड ऑफ स्टफ है ना, थोड़ा आउट ऑफ स्कोप हो जाएगा जिसके। सो अभी हम लोग है ना बस दो इनपुट रखेंगे, हमारा पहला इनपुट रहेगा टाइटल जहाँ पे यूजर से हम टाइटल लेंगे एंड दूसरा हमारा रहेगा इनपुट की यूजर से हम लोग लेंगे कंटेंट। लेकिन माइंड यू गाइस सिंस इसके अंदर कोई बैकएंड नहीं है, सो अगर यूजर कुछ लाइक अगर यूजर जो है कुछ डेटा डालेगा भी ना सो वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगा हमारे जो मेन ब्लॉग पेज में, ठीक है। सो वो ध्यान में रखना आप लोग। सो मैं क्या करूंगा, मैं आया तो मैं अभी जस्ट क्या कहते हैं हम लोग टेक्स्ट व्यू कर लेते हैं, हमें टेक्स्ट व्यू ड्रैग एंड ड्रॉप किया एंड देन ऑफिस से हम लोग उसे कंसेंट देते हैं, ठीक है। सो टेक्स्ट व्यू का टॉप कंसेंट रहेगा मेरा पेरेंट का टॉप कंसेंट, इसका लेफ्ट कंसेंट रहेगा मेरा पेरेंट का लेफ्ट कंसेंट, ठीक है। फिर दूसरा क्या करना है, मैं जाऊंगा पैलेट के अंदर से टेक्स्ट के अंदर एंड आई विल सेलेक्ट प्लेन टेक्स्ट, प्लेन टेक्स्ट को उठाऊंगा मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा क्योंकि प्लेन टेक्स्ट जो है एडिट टेक्स्ट है एंड मेरा प्लेन टेक्स्ट का टॉप कंस्ट्रेंट मेरा पैरेंट का टॉप कंस्ट्रेंट नहीं रहेगा, वो रहेगा मेरा टेक्स्ट व्यू का बॉटम, ठीक है। सो उसे क्या आएगा, वो एक के नीचे एक आएगा एंड देन इसका लेफ्ट और राइट पैरेंट का कंस्ट्रेंट रहेगा, ठीक है। सो मेरा ये आ गया एंड देन इसमें इसका जो है विड्थ कर लूंगा मैं एंड जो हमारा टेक्स्ट और टेक्स्ट इसका मैं टेक्स्ट अपीयरेंस चेंज करता हूँ फ्रॉम नॉर्मल टेक्स्ट अपीयरेंस टू लास्ट, ठीक है। क्या करो ये जो है ना कॉमन एट्रीब्यूट में आ जाइए, यहाँ पे टेक्स्ट अपीयरेंस दिखेगा, यहाँ पे जस्ट राइट क्लिक कीजिए एंड सेलेक्ट लार्ज, ठीक है। जिसी लार्ज में सेलेक्ट करेंगे वो लार्ज में आ गया एंड हाँ गाइज आप जो है एडिट टेक्स्ट को सेलेक्ट कीजिए, इसका जो यहाँ पे एडिट टेक्स्ट के अंदर भी जो है कॉमन एट्रीब्यूट के ना टेक्स्ट है, तो हमें ये इसका और अभी इसका क्या होता है डिफॉल्ट लाइक इसका ड्रॉबैक क्या रहता है जो मैंने बताया था हमारे सेकंड वर्कशॉप में, वो ये रहता है कि जैसे यूजर इस पर क्लिक करेगा नेम पे या जैसे यूजर इस एडिट टेक्स्ट में क्लिक करेगा सो बाय डिफॉल्ट जो है उसे नेम लिख के आएगा। सो हमें ऐसा नहीं चाहिए, लाइक आपने कभी देखा है कि आप लॉग इन करने जा रहे हो कहीं पे और पहले से यूजर नेम लिख के रखा गया इनपुट में, नहीं ना, वो क्या रहता है हमें प्लेस होल्डर रहता है। सो हमारे एंड्रॉयड के अंदर प्लेस होल्डर जो है प्लेस होल्डर को लोग बोलते हैं हिंट, ठीक है। सो ये इसी कॉमन एट्रीब्यूट के अंदर इनपुट टाइप के नीचे ही आप देखोगे क्या हिंट है, ठीक है। इस हिंट पे लिखिए क्या लिखिए टाइटल ब्लॉग टाइटल, ठीक है ब्लॉग टाइटल। सो और जैसे आप एंटर मारेंगे अब आपने एक चेंज नोटिस किया, जब मैं टेक्स्ट में लिखा था सो वो थोड़ा डार्क में था लेकिन जब मैंने हिंट भी लिखा था वो लाइट में, क्यों, क्योंकि हिंट हमारा प्लेस होल्डर है, ठीक है। एंड सिमिलरली मैं इस टेक्स्ट व्यू का टेक्स्ट चेंज करता हूँ टू कंटेंट, ठीक है मैं टू कंटेंट एंड ऑफिस इसका टेक्स्ट अपीयरेंस चेंज करूंगा मैं टू लार्ज, ठीक है। अभी इतना आप लोगों को तो बताइए क्योंकि अभी जो अगला एडिट टेक्स्ट होगा ना वो काइंड ऑफ थोड़ा ट्रिकी रहेगा। सो इतना ज्यादा आप पहुंच गए,
इतना ज्यादा का पहुंच गए चैट, अगर पहुंच गए तो यस लिख दिया ताकि हम आगे प्रोसीड कर रहे हैं। हाँ फैजान भाई का हो गया, निधि का हो गया, यस यू कैन प्रोसीड। हाँ यहाँ तक हो गया। हाँ सो अभी जो अगला हमारा डेगा कंटेंट का, अगर आपने कभी मीडियम में गए हो गए, अगर आप मीडियम में गए हो गए तो आपने देखा होगा ना कि जब आप डिस्क्रिप्शन, जब आप उसका कंटेंट लिखते हो सो वो एंड लेते चलता रहता है, लाइक आप लिखते जाते हो वो एंटर एंटर हो गया रहता है। तो अगर हम, अगर मैं ये सेम ब्लॉग टेक्स्ट यूज करूंगा ना, अगर मैं ये सेम ब्लॉग एडिटर यूज करूंगा तो क्या रहेगा, ये ऐसे छोटा सा ऐसा बार दिखाएगा। अभी कभी आपने देखा है कि आप पैराग्राफ लिख रहे हो, अगर कोई भी ब्लॉग वेबसाइट में जा रहे हो और वहाँ पे आप पैराग्राफ लिख रहे हैं एंड वो पैराग्राफ जो है बस एक ही छोटे बॉक्स में नहीं ना, वो पैराग्राफ जो आप लिखते हो पूरा का पूरा आपका रिमेनिंग जो स्क्रीन रहता है इतना वो पूरा पार्ट घेर के रखता है ना। सो हम भी अभी वही करेंगे सेम, तो लेकिन वो करना जो है थोड़ा ट्रिकी है। अब वो कैसे करने का ना, पहले अगर आपको फुल स्क्रीन का लेआउट चाहिए तो उसके लिए आपको एक एक नहीं लगेगा एडिटेक्स, ठीक है। सो अभी कैसा, इनपुट के लिए हमने एक ही व्यू यूज किया एडिटेक्स। अगर आपको लार्ज इनपुट लेने का है, अगर आपको एक एडिटेक्स दिखाना है पूरे बड़े में, सो आपको एक नहीं तीन लगेंगे व्यू। और वो तीन व्यू क्या लगेंगे, आप जो है स्क्रोल व्यू रखोगे, ठीक है। आप रखोगे स्क्रोल व्यू, स्क्रोल व्यू के अंदर रखोगे आप लीनियर लेआउट एंड देन उस लीनियर लेआउट के अंदर आप रखोगे एडिट टेक्स्ट। सो डरो ना का, बता दूं कैसे करने का। सो अभी से जाओ पैलेट में, ठीक है, लेआउट में जाइए, लेआउट में नहीं कंटेनर में जाइए। कंटेनर में जाके यहाँ पे दिखेगा कि एक स्क्रोल व्यू है, ठीक है। और यहाँ पे आपको दो स्क्रोल व्यू दिखेगा, एक है नॉर्मल स्क्रोल व्यू एंड दूसरा है हॉरिजॉन्टल स्क्रोल व्यू। अब दोनों में डिफरेंस ये है कि ये वाला स्क्रोल व्यू वर्टिकली स्क्रोल करेगा एंड ये वाला स्क्रोल व्यू हॉरिजॉन्टली स्क्रोल व्यू करेगा। लाइक ये जो है ये आपका इंस्टाग्राम का फीड है एंड ये जो है आपका इंस्टाग्राम की जो ऊपर स्टोरी लिख के आती है ना, ये वो है। तो हमें क्या चाहिए, हमें नॉर्मल स्क्रोल व्यू चाहिए। इसको ड्रैग कीजिए एंड यहाँ पे ड्रॉप कीजिए। ड्रॉप करने के बाद इसका कंस्टेंट दे दो, ठीक है। इसका अभी इसका कंस्टेंट देना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा, ठीक है। लाइक ये ना बहुत मगजमारी करता है, सो फॉलो विथ मी। इसका जो टॉप कंस्टेंट रहेगा, तो ये सब पकड़ लो, ठीक है। तो इसका जो टॉप कंस्टेंट रहेगा, देखो बाय डिफॉल्ट ना कैसा रहेगा आपका, ये ऐसा पूरा चिपक के रहेगा। इसको क्या करो, इसको इसे क्लिक कीजिए, इसे ट्रैक कीजिए एंड इसे हल्का सा नीचे ड्रॉप करो, ठीक है, ताकि ये जो बटन है ये हमारे हाथ में आए। इसको ऐसा इसका टॉप कंस्ट्रेंट होगा क्या हमारा, ये कंटेंट का बॉटम। हाँ एंड देन इसका बॉटम कंस्ट्रेंट रहेगा मेरा पूरी स्क्रीन, ठीक है। एंड इसका मेरा राइट कंस्ट्रेंट रहेगा पूरा स्क्रीन, ठीक है। लाइक जो स्क्रीन का रहेगा मेरा जीरो एंड देन सिमिलरली ये भी मेरा रहेगा पैरेंट का जीरो, ठीक है। सो आप लोग ने स्क्रोल व्यू डाल दिया, एक बार अंदर स्क्रोल व्यू डाल दिया मुझे बताइए, यस, क्योंकि ये वाला पार्ट करने में जो टाइम लगता है। तो मैं ऑब्वियस बताता हूँ कैसे किया मैंने, ठीक है, और बताऊँ मैंने कैसे किया, लेट मी जस्ट डिलीट लगे। सो मैं आया कंटेनर के अंदर, यहाँ से मैंने स्क्रोल व्यू सेलेक्ट किया। स्क्रोल व्यू जैसे आप ड्रॉप करोगे इसमें, सो ये ऑटोमेटिकली जो रिमेनिंग वाला पार्ट है आपके स्क्रीन में, जितना रिमेनिंग पार्ट रहेगा वो उसको पूरा कवर अप कर लेगा। लेकिन ये अभी तक कंस्ट्रेंट नहीं है, इसमें यहाँ देखोगे यहाँ पे आपको एरर दिखाएगा, वो एरर दिखाएगा नो स्पीकेबल टेक्स्ट। ये तो एक एरर ये है कि नो हॉरिजॉन्टली कंस्ट्रेंट, नो वर्टिकली कंस्ट्रेंट। तो क्या करो, इसको उठाओ तो नीचे रखो ताकि जो ऊपर बटन नहीं आपके हाथ में आए, ये जो आपका जो सर्कल है, सर्कल को ड्रैग करो। इसका टॉप कंस्ट्रेंट क्या रहेगा, मेरा कंटेंट का बॉटम, ठीक है। एक बार ये हो गया ना, एक बार ये ऐसा लाइन आ गई, तो जो बाजू में है ना ये लेआउट के अंदर कंस्ट्रेंट विजिट, इसको यूज करके जस्ट क्लिक ऑन प्लस प्लस एंड देन प्लस, ठीक है। एक बार जब सब प्लस हो गया तो सबको जीरो कर दो, ठीक है, ताकि आपका पूरा स्क्रीन ले जीरो जीरो जीरो, ठीक है। तो इस तरीके से आपने स्क्रोल व्यू बनाया जो आपके कंटे के नीचे था एंड आपकी पूरी पूरी स्क्रीन ले लिया। इतना अगर आप लोगों का होगा तो चैट में लिखिए, यस, इतना अगर आपको होगा तो बता दीजिए मुझे। ठीक है, दीदी का हो गया और यश एंड देन वी हैव वीर एंड वी हैव शेखर। ठीक है, सो आई थिंक
सबका हो गया होगा। सो अभी जैसे आपने स्कूल जो एक बार आपका ऐड हो गया ना, तो यहाँ पे आप देखोगे कि आपको एडिट टेक्स्ट में भी शायद एक एरर दिखा रहा होगा। सो हम पहले वो कर लेते हैं। तो एडिट टेक्स्ट का ये एरर है ना कि वो बोल रहा है कि द आइटम हाइट इज 45 dp, कंसिडर मेकिंग द हाइट ऑफ दिस टच टारगेट टू 48 dp और लार्जर। अभी ये ऐसा उसने क्यों बोला ना, वो इसलिए बोला कि अगर आपका एडिट टेक्स्ट छोटा साइज में रहेगा ना, सो यूजर उसमें क्लिक नहीं कर पाएगा। लाइक आप देखोगे ना कभी कभार जब नए नए जमाने में आपके एंड्रॉयड ऐप बने थे, तो यूजुअली ये होता था कि आप जल्दी एडिट टेक्स्ट में जो था यूजर नेम था, अगर आप जानते हो ऐसा 2-3 ऐप मैंने यूज किया था जहाँ पे मुझे यूजर ने अपना टाइपिंग करने में बहुत एरर आ रहा था। वो एरर क्यों आ रहा था, क्योंकि जो इंसान का अंगूठे की फिंगर टिप होती है ना, वो स्लाइटली उससे बड़ी थी वो मेरे उस एडिट टेक्स्ट के साइज से। तो जब भी मैं उस एडिट टेक्स्ट में क्लिक कर रहा था ना, सो वो जो था मेरा जो टच स्क्रीन था जो हमारा एंड्रॉयड था, वो डिटेक्ट नहीं कर पा रहा था कि यूजर कहाँ क्लिक कर रहा है, यूजर एडिट टेक्स्ट में क्लिक कर रहा है या बाहर क्लिक कर रहा है। क्यों, क्योंकि जो एडिट टेक्स्ट का जो हाइट था वो मेरे फिंगर टिप के टच कर जो एक एवरेज यूजर का जो टचिंग का टिप होता है ना, उससे छोटा था। तो उसके लिए मैं एरर दे रहा है कि टच टारगेट साइज इज टू स्मॉल। तो क्या करो, जस्ट क्लिक ऑन फिक्स, ठीक है, इग्नोर मत फिक्स करना, क्लिक ऑन फिक्स। तो जिससे आप फिक्स में क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिकली जो है आपका फिक्स कर देगा, ठीक है। अभी अगली बारी आती है हमारे स्क्रॉल व्यू की। तो कमिंग बैक टू स्क्रॉल व्यू, अभी हम लोग डिजाइन यूज नहीं करेंगे, अभी हम लोग यूज करेंगे क्या, हम लोग यूज करेंगे स्प्लिट वाला, ठीक है, स्प्लिट वाला फंक्शन, क्योंकि ये वाला थोड़ा अच्छा लगता है, यू नो, बाजू में कोडिंग भी हो रही है एंड साथ ही में एडिट भी आ रहा है। सो स्क्रॉल डाउन टू योर स्क्रॉल व्यू, यहाँ पे आप देखो क्योंकि आपके स्क्रॉल व्यू क्या है ना, बाय डिफॉल्ट लीनियर लेआउट है, ठीक है। सो जैसे कि आपको याद होगा कि जब हम कल नेस्टेड स्क्रॉल व्यू भी यूज कर रहे थे, सो हमारे नेस्टेड स्क्रॉल व्यू के अंदर भी बाय डिफॉल्ट लीनियर लेआउट आया था। तो लीनियर लेआउट जो है ना यूजुअली हर जगह यूज होता है, ठीक है। सो क्या करो, इस लीनियर लेआउट को खोलो, ये फॉरवर्ड स्लैश हटाओ एंड देन एंगुलर ब्रैकेट एंड देन फॉरवर्ड स्लैश, तो ये लीनियर लेआउट खोल दिया हमारा, ठीक है। सो नाउ गो इनसाइड योर लीनियर लेआउट। अभी इसके अंदर जो है ना हमें दो चीज, हमें एक ही जारी करना है, वो है क्या, हमारा एडिट टेक्स्ट। सो यहाँ देखो ना, यहाँ पे जो हमारा ऊपर था ये प्लेन टेक्स्ट, असली में ये उसको बोलते हैं हमें प्लेन टेक्स्ट है, पर ये जो व्यू है इस व्यू का नाम है एडिट टेक्स्ट। क्या नाम है इसका, इसका नाम है एडिट टेक्स्ट। सो मैं क्या करूँगा, मैं वही एक एडिट टेक्स्ट नीचे बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं लीनियर स्क्रॉल व्यू के अंदर, लीनियर लेआउट के अंदर मैं आया, यहाँ पे मैं लिखूंगा एंगुलर ब्रैकेट एंड देन ईडी। तो जैसे ईडी लिखा मेरा एडिट टेक्स्ट आ गया, जस्ट प्रेस एंटर, तो आपका एडिट टेक्स्ट आ गया। अभी इसका जो है ना लेआउट विड्थ एंड लेआउट हाइट, अभी तक हम क्या कर रहे थे कि हम लोग इसका लेआउट विड्थ कर रहे थे मैच पैरेंट एंड लेआउट हाइट कर रहे थे रैप कंटेंट, लेकिन अब की बार क्या करेंगे, दोनों के दोनों हम करेंगे मैच पैरेंट। क्यों, मैच पैरेंट करोगे तो पूरी की पूरी स्क्रीन लेगा, समझे ना आप। सो अभी ये हो गया एंड नेक्स्ट थिंग ये कहना था हमको कि स्कूल स्कूल व्यू के अंदर है ना एक इसका एट्रीब्यूट है, वो है फिल व्यू पोर्ट। अभी फिल व्यू पोर्ट क्या है ना कि फिल व्यू पोर्ट ये एक ऐसा एट्रीब्यूट है जो अगर आप बाय डिफॉल्ट फॉल्स है, ठीक है, फिल व्यू पोर्ट बाय डिफॉल्ट फॉल्स होता है, अगर इसको ट्रू करोगे ना तो आप देखिए, जैसे मैं इसको ट्रू किया, ये वापस से दिखाता हूँ मैं, ठीक है ठीक है। अभी जो है मेरा, आप यू नो जस्ट फोकस ऑन द स्क्रीन जो मेरे बाजू में है यहाँ पे, अभी जो मेरा एडिट टेक्स्ट है उसका देखो लाइन जो है यहाँ पे दिखा रही है, ये लाइन जैसे मेरे का मेरा ये है, अगर आप इसको ये बाय डिफॉल्ट फॉल्स रहता है, अगर आप इसको ट्रू करोगे ना, सो जो इसको जो आपका स्क्रॉल व्यू को साइज दिया जाएगा ना, ठीक है, जो भी स्क्रॉल लाइक जितना भी आपके स्क्रीन में जगह बची होगी ना, वो पूरी कोई जगह घेर लेगा, ठीक है। सो ये बाय डिफॉल्ट फॉल्स रहता है, इसको मैं क्या करूंगा ट्रू। तो जैसे देखो, मैं जैसे ट्रू में क्लिक करूंगा तो ये आपको लाइन दिख रही है, अली लाइन, अगर मैं कैसे दिखा, देखो ना ये जो मेरा एडिट टेक्स्ट है, देखो मैंने एडिट टेक्स्ट के साथ एकदम नीचे है, यहाँ तक देखिए जो मैं बाजू में ब्लू प्रिंट है, तो देखो ये ब्लू प्रिंट का दिखा रहा है ना कि मेरा एडिट टेक्स्ट कितना ऊपर छोटा सा है। अगर मैं ऐसा करूंगा ना ट्रू, सो मेरा एडिट टेक्स्ट देखिए पूरा का पूरा स्क्रीन खेल लिया। सो ऐसे आप जो होता है, आप अपने पूरे के पूरे एडिट टेक्स्ट को स्क्रीन का लेआउट देते हो, समझा चैट आपको कि कैसे हम करते हैं एक एडिट टेक्स्ट को फुल स्क्रीन।
क्योंकि मुझे कहने में टाइम लगा था इसलिए, समझा ना? हाँ ठीक है. सो कमिंग बैक, अभी हमने फुल स्क्रीन दे दिया, लेकिन अभी एक चीज करना है, वो ये है कि इसकी देना है ग्रेविटी. ठीक है, सो अगर मैं इसमें आऊंगा अंदर, इसको मैं बंद करता हूँ. ठीक है, मैं यहाँ पे अगर लिखूंगा ना हिंट, ठीक है, लेआउट हिंट लिखा, मैं लिखता हूँ कि चलो ब्लॉक कंटेंट. ठीक है, तो अभी आपने ये नोटिस किया क्या कि जो मेरा ब्लॉक कंटेंट मैंने लिखा हूँ ये बीच में है. देखिए आप, मैं ये कैसा बीच में दिख रहा है अभी इसको. अब मैं अभी देखो ना, आप जब भी आप कोई भी ब्लॉग लिखते होगा, अगर कोई बड़ा चैट लिखते हो, तो कभी आपने देखा कि आपकी स्क्रीन चालू हुई बीच से, नहीं ना? हमें चालू कहाँ से होती है स्क्रीन? हमारा होता है कर्सर चालू होता है हमारा फ्रॉम टॉप लेफ्ट, राइट? सो अगर आपको इसका अलाइनमेंट चेंज करना है ना, अगर आपको एडिट टेक्स्ट का अलाइनमेंट चेंज करना है, सो उसके लिए एक एट्रीब्यूट है, लाइक पूरे के पूरे एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर आप अगर आपको किसी चीज का अलाइनमेंट चेंज करना है ना, लाइक अगर आपको कोई चीज को सेंटर में लाना है, एकदम एग्जैक्ट सेंटर में लाना है, लाइक अपार्ट फ्रॉम कंस्ट्रेंट लेआउट, अपार्ट फ्रॉम कंस्ट्रेंट लेआउट, अगर आप लोग लीनियर लेआउट यूज कर रहे हो, एंड अगर आपको लीनियर लेआउट के अंदर कोई भी चीज सेंटर में लाना है, तो एक एट्रीब्यूट होता है, वो है ग्रेविटी. क्या है ग्रेविटी? तो ग्रेविटी होती है, ये डिफाइन करती है कि कहाँ पे आपका मटेरियल आएगा. सो बाय डिफॉल्ट हर व्यू की ग्रेविटी जो रहती है वो रहती है क्या, आई थिंक सेंटर वर्टिकल. ठीक है, सेंटर वर्टिकल नहीं, हाँ सॉरी, सेंटर वर्टिकल बाय डिफॉल्ट जितना भी आप यूज करोगे उन सबका रहेगा सेंटर वर्टिकल. और आपके पास बहुत सारे, आपके पास फिल फिल हॉरिजॉन्टल, फिल वर्टिकल, लेफ्ट राइट स्टार टॉप, बहुत सारे. लेकिन हम क्या यूज करेंगे, हम यूज करेंगे टॉप. ठीक है, जिसी में टॉप यूज किया आपने, का कैसा मेरा ब्लॉक कंटेंट बीच में सीधे ऊपर चला गया, है ना? सो ये होता है ग्रेविटी का. अभी अगला चीज है, हमें क्या करना है, इनपुट टाइप. ठीक है, हमें इनपुट टाइप इसका चेंज करना पड़ेगा. इनपुट टाइप चेंज करना पड़ेगा किस में? ये जो है आएगा हमारा टेक्स्ट लॉन्ग मैसेज. ठीक है, क्या टेक्स्ट लॉन्ग मैसेज करना पड़ेगा. एंड साथ ही में, और हाँ एक और बात, अगर आपको अपने इसके, अगर आपको हमारे जो हमारा हो जाए ना इनपुट टेक्स, अगर आपको इसके अंदर मल्टीपल टाइप ऑफ इनपुट डालना है ना, ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हो कि जो आपका इनपुट टाइप होता है आप उसके ना मल्टीपल डाल सकते हो इनपुट टाइप. अगर मल्टीपल इनपुट टाइप डाल, तो कैसा करो कि उसके बाजू में जो है ना, देखो ना एंटर के ऊपर जो हमारी और साइन होती है, एंटर के ऊपर एक ऐसा बैक स्लैश है, सो शिफ्ट प्लस बैक स्लैश, तो क्या करेगा ये आपकी और भी गली ला देगा. इसके बाद सारे स्पेस देते हैं, हाँ स्पेस स्पेस मत देना. ठीक है, ऐसा स्पेस लेके मत करना और साइन, वो एरर देगा. साथ में कंटिन्यू में रहना. ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, मैं यूज करूंगा दो इनपुट आप रखूंगा, एक हैगा टेक्स्ट लॉन्ग मैसेज, दूसरा रहेगा टेक्स्ट मल्टी लाइन. अभी ये टेक्स्ट मल्टी लाइन क्या होता है ना, कि अगर मैं बस रहता ना टेक्स्ट लॉन्ग मैसेज, तो कैसा कहता ना कि आप ब्लॉक कंटेंट लिखते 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 जो है आपका जो ये है एडिट टेक्स्ट, ये वर्टिकली आपको सॉरी हॉरिजॉन्टली आपको स्क्रॉल करते रहता है, लाइक जब तक आप एंटर नहीं दबाते वो नेक्स्ट लाइन में आता नहीं. अभी आपने देखा ना आगे व्हाट्सएप के अंदर, अगर अगर आपका जो चैट है वो अगर एक लाइन ज्यादा हो रहा है, तो कैसा आपका जो रहता है व्हाट्सएप का चैट जो रहता है टेक्स्ट, वो उसे लाते है, उसे नीचे ला देता है, हाँ ना, लाइक सेकंड लाइन में आता है. तो वो सेकंड लाइन में लाने के लिए है हमारा एट्रीब्यूट टेक्स्ट मल्टी लाइन, और साथ ही में एक और है वो है टेक्स्ट टेक्स्ट आई एम ई मल्टी लाइन. ठीक है, एंड या सो अभी ये इतना हो गया. एंड अभी क्या करना पड़ेगा मुझे, इसमें इसमें और चीज़ एक डालना पड़ेगा, आई थिंक हाँ एक और है एट्रीब्यूट, वो है सिंगल लाइन. ठीक है, सिंगल लाइन मतलब क्या, एक ही लाइन का है ना, सो सिंगल लाइन क्या है हमारा फॉल्स. ठीक है, सिंगल लाइन फॉल्स है, क्योंकि हमारा ऑब्वियस बात है ना, हमारा जो एडिट है ये मल्टी लाइन का है. चलो अभी क्या करते हैं, हम इसको भी रन करते हैं, देखते कि कैसा क्या बना है. ठीक है, सो लेट्स वेट जी, कितना टाइम रहता है. And it's surely taking time. Waiting for and install किया इसने. And हमारा splash screen आ गया. Blog लिख के 3 seconds रख सकते हैं. 1, 2 आ गया. और अभी मैं क्लिक करूंगा इस action button में. जैसे action button में क्लिक किया, देखिए हमारा कैसा ये create blog आ गया, है ना? अभी क्या करूँगा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कुछ, यहाँ पे लिखता हूँ मैं hello, है ना? हाँ, hello. हेलो मोटो. ठीक है, हेलो मोटो लेकर मैं टाइटल, अभी मेरा कंटेंट लिखा, अगर मैं कंटेंट लिखते जाऊंगा ना कंटिन्यूसली, कंटिन्यू एएसडी से टाइप कर रहा हूँ. देखो जैसे मेरा जो एएसडी है ये फर्स्ट लाइन पूरी कंप्लीट हुई ना, इसे ऑटोमेटिकली सेकंड लाइन में लेके आया. अभी क्यों लेके आया, इसलिए लेके आया क्योंकि हमने टेक्स्ट मल्टी लाइन लिखा है,
और ये टेक्स्ट लॉन्ग मैसेज का बता दे कि जो आपको इनपुट टाइप पे ये लॉन्ग मैसेज है, ठीक है। एंड अब मैं कर जाऊंगा आई कैन यूज एंटर, आई कैन यूज एंटर, मैं कैसे एंटर यूज कर सकता हूं, करो। सो ये है टेक्स्ट एडिट टेक्स्ट को अगर आप पूछने का, अगर मैंने छोटा भी कर दिया ना तो देखिए ये पूरा स्क्रीन, अगर चलो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको इतना देता हूँ कि पूरा स्क्रीन ले ले, तो देखिए मैं कैसा लिखता जा रहा हूँ और वो स्क्रॉल करता जा रहा है ना। तो अगर मैं इसे नीचे लाऊंगा तो ये देखिए यहाँ पे जो है ये पूरा का पूरा मेरा एडिट टेक्स्ट लेके आ गया। तो समझा आप लोगों को गाइस कि कैसे फुल स्क्रीन का लेके आते हैं हम लोग एडिट टेक्स्ट, समझा? तो यस लिख दीजिए चैट। हाँ समझा, बस एक बार अपने से करेंगे तो समझ में आ जाएगा। हाँ वो बेटर है, तो ठीक है। हाँ एंड अगला चीज करना है कि वी नीड टू जस्ट यू नो डिजाइन इट, क्योंकि अगर अभी देखोगे दोनों कैसा एकदम पूरा चिपके है, ऐसे बना है हमारा जो है एडिट टेक्स्ट जो है कितना स्क्रीन से एकदम चिपके, तो थोड़ा गंदा लगता है। अंडी दवा छोड़ दो, मैं करता हूँ, ठीक है। सो कमिंग बैक टू डिजाइन, अभी क्या कहते हैं हम लोग वापस से इसको कंस्टेंट देते हैं 10-10 का, लाइक बाय डिफॉल्ट हमें वो लगा था ना 0 ताकि पूरा का पूरा स्क्रीन मैच करे। सो लेट मी मेक इट 10 एंड और भी आप लोग लगे तो 10 क्यों लगता है, मैं 10 इसे लाता हूँ क्योंकि जो एंड्रॉइड का रिस्पॉन्सिव UI का जो डॉक्यूमेंटेशन है वो बाय डिफॉल्ट बोलता है कि आपको जो है अपर व्यू में, लाइक जो आपको जो व्यू है ना इस व्यू में एंड स्क्रीन के बीच में मिनिमम 8 dp का रहना चाहिए डिस्टेंस, ठीक है। 8 dp का मार्जिन या पैडिंग जो बोल रहे हो आप, बाय डिफॉल्ट स्क्रीन के एंड विड्थ एंड स्क्रीन के एंड अवर व्यू के बीच में रहना चाहिए 8 dp का एंड दो व्यू के बीच में मिनिमम 4 dp का होना चाहिए डिस्टेंस, ठीक है। और अगर आपको इसके बारे में और जानना है सो जब गूगल करो क्या रिस्पॉन्सिव UI डॉक्यूमेंटेशन। सो एंड्रॉइड का ना बहुत लंबा बस मतलब इजी है, लाइक समझिएगा, लाइक अनलाइक गूगल क्लाउड जो पूरा ऊपर से जाता है, ये वाला आपको समझेगा, ठीक है। एंड देन अभी मैं करूंगा मैं एडिट टेक्स्ट, जो एडिट टेक्स्ट का मेरा लेफ्ट एंड राइट रहेगा कितना 10-10, ठीक है, लेफ्ट एंड राइट रहेगा 10-10। सिंस मेरा जो टाइटल व्यू है, जो मेरा टाइटल का टेक्स्ट व्यू, इसके इसका कोई वो नहीं है ना, क्या बोलते हैं, बॉटम कंस्ट्रेंट। सो इन दोनों के बीच में अगर मुझे डिस्टेंस लाना होगा तो मुझे मेरा एडिट टेक्स्ट को करना पड़ेगा कितना 4, तो इसको 4 किया एंड एंटर किया, तो देखो डिस्टेंस आ गया। सिमिलरली यहाँ पे भी करूंगा, दो व्यू के बीच में डिस्टेंस रहना चाहिए 4 का एंड स्क्रीन के एंड व्यू के बीच में डिसीजन चाहिए 10 का, फिर 10 आ गया। एंड एंड सिमिलरली मैं स्क्रॉल व्यू को सेलेक्ट करता हूँ एंड स्क्रॉल व्यू का मैं करता हूँ ऊपर से 4। अभी हाँ देखो स्क्रॉल व्यू का जो टॉप कंटेंट है वो मेरा कंटेंट का जो टेक्स्ट व्यू है इसका बॉटम है, ठीक है ना, मतलब क्या इसका टॉप कंस्ट्रेंट दूसरे का व्यू है, ठीक है। तो मैं इसलिए चाह रहा हूँ, लेकिन इसका लेफ्ट राइट एंड बॉटम क्या है, मेरा स्क्रीन है, तो इसलिए वो करना पड़ेगा मुझे कितना 10-10, ठीक है 10 टैप। और हाँ अगर आपको ऐसा नो कंस्ट्रेंट को ऐसा जम बनाना है ना, जस्ट प्रेस टैप वो ऑटोमेटिकली चेंज कर देगा, ठीक है। एंड 10 एंड वी आर डन। एंड देन सेकेंडली हमें ये करना पड़ेगा कि हमें जो है ना इसके अंदर थोड़ा देना पड़ेगा पैडिंग एंड साथ ही में इसका जो है हम लोग थोड़ा कलर वाला चेंज करते हैं थोड़ा, ठीक है। सो मैं आया इसके अंदर, इसके अंदर दूंगा मैं क्या पैडिंग, अब पैडिंग कैसे देता हूँ मैं इसको देता हूँ मैं पैडिंग लेट्स से 10 dp, ठीक है। और यार पैडिंग 10 dp तो क्या है थोड़ा स्क्रीन से दूर रहेगा तो अच्छा है ना। एंड देन साथ ही में आई थिंक और कुछ देना बाकी है क्या, टाइप इंटरफेस नॉर्मल एंड हाँ बस इतना काफी है। तो अभी जब और अभी देखो अभी आप है ना, अभी हमने क्या किया, हमने कुछ ज्यादा चेंज नहीं किया ना, लाइक हमने ना ही कोई नया व्यू लेके आया, ना हमने कोई व्यू उड़ाया और ना ही हमने कोई यू नो नया कुछ बैकएंड में हमने कुछ काम किया। सो अगर आप लोग UI में चेंज करते हो ना, UI में चेंज करने का इन मतलब यह है कि अगर आप कोई जो बस कलरिंग वलरिंग में चेंज करते हो ना, कलरिंग चेंज एंड कंस्ट्रेंट चेंज करते हो ना, सो आपको है ना ये रीड पूरा का पूरा ना ऐप रन करने की जरूरत नहीं है। आप जो है बाजू का जो है ना अप्लाई चेंजेस एंड रिस्टार्ट एक्टिविटी ये कीजिए, इससे क्या होगा आपका जो है पूरा का पूरा एप्लीकेशन रिस्टार्ट नहीं होगा, बस जो भी आपने .xml फाइल चेंज किया होगा या फिर जो भी आपने मेन एक्टिविटी .kde में चेंज किया होगा ना वो बस आपको चेंज लेके आएगा। एंड देन यू कैन सी ओवर हियर कि मेरा चेंजेस आ गया, ठीक है। सो आ गया, ठीक है, मेरा मेन एक्टिविटी पर लॉन्च हुआ एंड क्लिक ऑन क्रिएट एक्टिविटी एंड इसे मैं कर लूंगा। सो यहाँ देखिए अभी मेरा अभी भी एक चीज नहीं आई है, वो ये है कि मेरा ये पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट लग के क्यों है बे, जो मैंने किया था चेंज। आई थिंक थोड़ा और देना पड़ेगा क्या, ग्रेविटी पैटर्न 10 dp सही तो सब।
इसमें बता रहे हैं कि 10 dB दूर करके, इसमें बता रहे हैं हम चिपके। क्या करता हूँ मैं, स्क्रॉल व्यू के अंदर भी दे देता हूँ पैडिंग, ठीक है। सो आप पैडिंग जो है कहीं भी दे सकते हो, मैं अंदर देता हूँ पैडिंग 10 GB की, ठीक है। एंड देन ऑफिस में अप्लाई चेंज रिस्टार्ट करता हूँ, ठीक है। अप्लाई चेंज रिस्टार्ट किया, मैं रन ऐप नहीं किया। तो अप्लाई चेंज जब करोगे तो आपका ऐप जो है वो फास्ट बेटर बिल्ड होता है कंपेयर टू आपका रन एक्टिविटी से, ठीक है। तो मैं वापस करूँगा क्लिक में। सो हाँ, अभी देखो, अभी मेरा जो है वो तो दूर सा है, ठीक है। तो अभी देखिए कैसा हमारा एप्लीकेशन जो सही लग रहा है ना। तो ये होता है हमारा, तो अभी हमारा क्रिएट व्यू जो है, क्रिएट पेज व्यू था वो हमारा रेडी हो गया, ठीक है। सो अभी अगला पेज क्या है हमारा, अगला पेज है हमारा ब्लॉग डिटेल पेज। अभी ब्लॉग डिटेल पेज में क्या रहेगा, ब्लॉग डिटेल पेज के अंदर हर एक इंडिविजुअल ब्लॉग का वो रहेगा, क्या बोलते हैं, डेटा रहेगा, ठीक है। सी सो अभी उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हम पहले जो है, हाँ, हम लोग जस्ट फॉर अगेन फॉर टेस्टिंग पर्पज, हम लोग टेक्स्ट व्यू लेके आते, हम टेक्स्ट व्यू को ड्रॉ करते हैं। हम यहाँ पे नो वही सेम खाता, इसको हम लोग पूरा टॉप कंसेंट दिया, लेफ्ट दिया, राइट दिया, टॉप दिया, दिया, ठीक है। एंड देन कंट्रोल ए 0 टैब 0, कंट्रोल ए 0 टैब, कंट्रोल ए एंड 0, ठीक है। इससे क्या हुआ, ये मेरा एकदम सेंटर में आ गया, ठीक है। एंड मैं इसका टेक्स्ट भी चेंज कर देता हूँ, इन डिटेल वाला पेज वाला, ठीक है, इन डिटेल वाला। हाँ, सो अभी मेन चीज क्या है, लेट अस कम बैक टू अवर दिस व्यू। कैमरा बंद हो गया क्या, ये कैमरा चालू है, ठीक है। ठीक है, सो कमिंग बैक टू हियर, अभी हम कब चाहेंगे कि हमारा ब्लॉग का एक्टिविटी का पेज खोले, जब ये हर एक जो हमारा एक व्यू है, ठीक है, हमारा हर एक जो कार्ड है, जब भी बंदा इस कार्ड में क्लिक करे तो हमारा पेज खोलना चाहिए। अभी आप क्या कर सकते हो, अभी देखो, ब्लॉग डिटेल पेज खोलने का 3 तरीका हो सकता है। पहला तरीका ये हो सकता है कि यूजर जो है कहीं भी क्लिक करेगा इस ब्लॉग में, लाइक कोई जो इस ब्लॉग का जो कार्ड है ना, ये कार्ड यूजर ब्लॉग के कार्ड में कहीं भी क्लिक करेगा तो वो हमारा ब्लॉग डिटेल पेज खुलेगा। या तो आप ऐसा कर सकते हो कि आप जब भी बंदा उस इमेज में क्लिक करेगा तभी ब्लॉग डिटेल खुलेगा। एंड सिमिलरली जब भी बंदा ये जो टाइटल है ब्लॉग पोस्ट वन, इसमें जब क्लिक करेगा तो ही वो वाला ब्लॉग डिटेल पेज खुलेगा। अब इन तीनों में तरीके में से सबसे फिजिबल एंड सबसे क्या बोलते हैं कॉमन सेंस वाला तरीका कौन सा हो सकता है, वो ये है कि जब यूजर कहीं भी इस कार्ड में क्लिक करे तो खुले। वरना क्या है, यूजर को जो ऐसा ऐसा है ना जाके ऐसा क्लिक करना पड़ेगा, हाँ, जब वो बंदा ऐसा जब क्लिक करेगा ब्लॉग पोस्ट में तभी खुलेगा। लाइक वो कितना अजीब लगेगा ना यूजर को, साथ ही में थोड़ा डिफिकल्ट भी रहेगा खोलने को। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम ये चाहेंगे ना कि जब यूजर इस कार्ड व्यू में कहीं भी क्लिक करे, भले वो इमेज में क्लिक करे, भले वो टाइटल में क्लिक करे, अनटिल एंड अनलेस द कंडीशन इज दैट द यूजर हैव टू क्लिक इनसाइड द कार्ड व्यू, ठीक है। सो अभी ये कैसे करते हैं हम लोग कि अभी इनसाइड द कार्ड व्यू से कुछ होता नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं कि जब भी यूजर इस, अभी देखो जो हमारा कार्ड है, उस कार्ड हमारा जो कार्ड व्यू है ये वाला, ये कार्ड व्यू क्या हमारा कंटेन करता है, इट कंटेन अवर इमेज व्यू एंड अवर एडिट टेक्स्ट व्यू। तो क्या करते हैं हम, क्यों ना ऐसा कर रहे कि जब भी यूजर इस कार्ड में क्लिक करे, ठीक है, तो जब भी यूजर इस कार्ड में क्लिक करे तो ही हमारा जो है वो ब्लॉग डिटेल पेज खुले, है ना। लाइक ये सब कॉमन सेंस वन है कि, और बाय द वे यूजर को क्या मालूम कि यार कार्ड कहाँ है, यूजर को दिखा, यूजर को ये दिखा है कि ठीक है यहाँ पे एक इमेज है, इमेज के नीचे टाइटल में जैसे इसमें क्लिक करूँगा, इसमें इस एरिया में मैं कहीं भी क्लिक करूंगा सो वो मेरा पेज खुलेगा। अभी ये कार्ड व्यू है हमको मालूम है, हम एज अ डेवलपर हमें मालूम है कि ये कार्ड व्यू, लेकिन जो दूसरा नॉन टेक्निकल यूजर है उसको क्या मालूम, उसको तो ये लग रहा है कि हाँ यहाँ पे अलग अलग ब्लॉग व्यूज है एंड मेरा काम काफी है। तो उसके लिए आना पड़ेगा हमें जो है ये, अभी देखो जैसा हमने हमारा क्या बोलते हैं ये फ्लोर बटन के अंदर हमने सेट ऑन क्लिक लिखना कहाँ लगाया था, हमने इसका सेट ऑन क्लिक लिखना लगाया था हमारी मेन एक्टिविटी के अंदर। अभी हमने इसे मेन एक्टिविटी के अंदर क्यों लगाया था, क्योंकि हमारा जो मेन एक्टिविटी है उसी, जो हमारा एक्टिविटी मेन स्क्रीन है उसके अंदर ही है ना फ्लोर बटन, है ना, उसके अंदर फ्लोर बटन हमने इसलिए लगाया था। लेकिन लेकिन जो हमारा ब्लॉग का आइटम है ये कहाँ पर है, हमारा ब्लॉग का आइटम है हमारे रिसाइकलर व्यू के अंदर। तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, हमारा क्या बोलते हैं सेट ऑन क्लिक लिसनर, हमें हमारा सेट ऑन क्लिक लिसनर कार्ड के ऊपर लगाना पड़ेगा ऐसी जगह पे जहाँ पे हम लोग रिसाइकलर व्यू से इंटरेक्ट कर रहे हैं,
और वो जगह एक ही है, वो है हमारा एडेप्टर, ठीक है? क्योंकि आपको याद होगा ना कि क्या एडेप्टर, एडेप्टर वो चीज है जो डेटा को उठाता है, व्यू होल्डर को उठाता है, एंड दोनों को क्लब करके रिसाइकल व्यू बनाता है। तो ये है वो मेन एरिया जहाँ पे आपका रिसाइकल व्यू सब बनता है। तो अभी हम क्या करेंगे, तो अभी जो जस्ट फॉलो विथ मी, जैसा हमने ब्लॉग व्यू होल्डर के अंदर हमने टाइटल टेक्स्ट का एंड हमने ब्लॉग इमेज का हमें बनाया था वेरिएबल है ना, तो वैसे ही सिमिलरली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कार्ड व्यू का भी बना सकते हैं एक वेरिएबल, ठीक है? लाइक मैंने क्या कहा था, आप ब्लॉग व्यू होल्डर के अंदर कोई भी व्यू एंड व्यू ग्रुप का वेरिएबल बना सकते हो, ठीक है? तो मैं क्या करूंगा, मैं आऊंगा नीचे वाल में, मैं लिखता हूँ क्या कार्ड, लेट्स से ब्लॉग कार्ड, ठीक है? मैं लिखता हूँ क्या ब्लॉग कार्ड। अब ये क्या देगा टाइप, इसका टाइप देगा कार्ड व्यू, ठीक है सर? कार्ड व्यू नहीं देगा सर, टाइप देगा मटेरियल कार्ड व्यू। क्या देगा? मटेरियल कार्ड व्यू। क्यों? अभी आप बोलेगा सर कि मटेरियल कार्ड व्यू क्यों, क्योंकि हमने जो है जो हमारा ब्लॉग आइटम है इसमें हमने क्या यूज किया, हमने इसके अंदर यूज किया है मटेरियल कार्ड व्यू, ठीक है? एंड सी आई डी का सी आई डी है कार्ड व्यू। हम क्या करेंगे, कमिंग बैक टू ब्लॉग ब्लॉग एडेप्टर इन द लाइन नंबर 36 एंड वी विल जस्ट गेट इट बाय आइटम आइटम व्यू डॉट फाइंड व्यू बाय आई डी आर डॉट आई डी डॉट क्या था हमारा कार्ड व्यू, ठीक है? तो इस तरीके से मेरा जो है उस कार्ड व्यू का आ गया एक वेरिएबल। अभी बताओ गाइस कौन सा था हमारा ऐसा फंक्शन तीनों में से जिधर पे हम लोग करते थे क्या बोलते हैं, जहाँ पे हम लोग डेटा को एंड हम लोग व्यू होल्डर को साथ में बाइंड करते थे, वो था हमारा फंक्शन ये क्या, ऑन बाइंड व्यू होल्डर। ये था वो मेन सारा फंक्शन इधर पे सारा डेटा का यू नो बाइंडिंग होता था। तो हम क्या कहते हैं इधर पे ये वाले ऑन बाइंड व्यू होल्डर के हम क्या कहते हैं इनसाइड वो होल्डर, ठीक है? हमने क्या कहते हैं होल्डर डॉट ब्लॉक कार्ड। अभी बोलोगे कि ये ब्लॉक कार्ड कहाँ से आया, ब्लॉक कार्ड आया नीचे दिए, ठीक है? हम ब्लॉक कार्ड ये यहाँ से आया। अभी बोलोगे कि ये होल्डर क्या है, सो लेट मी रिवाइज अगेन, ये होल्डर जो है ये ब्लॉक व्यू होल्डर का क्लास का एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है? क्या इसका ऑब्जेक्ट, लाइक जो भी चीज यहाँ पे रहेगी वो इसमें आएगी क्योंकि ये इसका ऑब्जेक्ट है, ठीक है? एंड ये सब क्या है, ये सब उसकी प्रॉपर्टी, ठीक है सर? आपको याद होगा जो हमारा पहला वो चल कॉफी मक्का, मैंने उसमें कहा था कि हम लोग यूज करते हैं प्रॉपर्टी, एंड निधि ने किया था क्वेश्चन कि ये जब हम लोग कंस्ट्रक्टर पास करते हैं तो फिर उन प्रॉपर्टी का क्या यूज है, तो ये है वो यूज, ठीक है? सो कमिंग बैक ओवर हियर, सो हम क्या करूंगा, मैं लिखूंगा होल्डर डॉट ब्लॉक कार्ड एंड देन इस ब्लॉक कार्ड जैसा हमारा जो था फ्लोट एक्शन बटन, उसके अंदर क्या था फंक्शन का नाम क्लिक करने पे था सेट ऑन क्लिक लिसनर, राइट? सिमिलरली ब्लॉक कार्ड कार्ड व्यू या फिर हमारा मटेरियल कार्ड व्यू के अंदर भी हमारे पास सेम फंक्शन है, क्या? डॉट सेट ऑन क्लिक लिसनर, ठीक है? सेट ऑन क्लिक सेट ऑन क्लिक लिसनर, ठीक है? तो वही सेम फंक्शन, ठीक है? एंड सेम वन वही सेम खता कि वाल इंटेंट, ठीक है? वाल इंटेंट क्या रहेगा मेरा, ये रहेगा मेरा टाइप ऑफ, ये रहेगा इसके वैल्यू क्या कि इंटेंट एंड देन दिस नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा मेरा क्या कॉन्टेक्स्ट आएगा, ठीक है? बोलोगे जैसे कि कॉन्टेक्स्ट क्यों डाल रहा है, मैं कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि यहाँ देखो ऊपर आया ना प्राइवेट कॉन्टेक्स्ट, यहाँ पे मेन एक्टिविटी में क्या था, ये मेन एक्टिविटी मेन ये जो मेन एक्टिविटी है ये मेरी एक एक्टिविटी क्लास है, तो ये एक्टिविटी क्लास के अंदर ही कॉन्टेक्स्ट होता है, ये होती ये जो क्लास है जो कॉन्टेक्स्ट है, लाइक अगर कोई भी व्यू को चाहिए रहेगा रिसोर्सेज, सो वो इस एक्टिविटी के पास आके बोलेगा कि भाई मुझे व्यू दे, मतलब क्या कि समझो कि निधि जो है वो एक्टिविटी है, मैं जो हूँ व्यू हूँ, शेखर जो है वो एक रिसोर्स है, सो अगर मुझे शेखर से बात करना होगा मैं क्या करूँगा, मैं आऊँगा निधि के पास, बोलूँगा निधि मुझे शेखर से बात करना है, एंड निधि जो है वो जाएगी शेखर के पास एंड देन शेखर को बोलिए कि देख जकी को जैसे बात करना है, सो कॉन्टेक्स्ट जो होता है हमारा वो मेन एक्टिविटी होता है, ठीक है? सो सिंस हमारा मेन एक्टिविटी ही कॉन्टेक्स्ट था, लाइक ये मेन हमारी एक्टिविटी क्लास थी, इसलिए हमने यहाँ पे दिस पास किया था, ठीक है? काम गया हमारा इंटेंट, इसलिए हमने यहाँ पे दिस पास किया था, लेकिन हमारा अडेप्टर जो है ये हमारा अडेप्टर है, ये हमारा अडेप्टर है, ये हमारा कोई मेन एक्टिविटी क्लास नहीं है, ये अडेप्टर है। इसका काम क्या है, इसका काम बस यही है कि मैं रिसाइक्लर व्यू को अपने व्यू होल्डर बना के दूँ, बस का ये काम है। सो अब इसका कॉन्टेक्स्ट अभी और जो हमारा इंटेंट है, हमारा इंटेंट तो बोलेगा देख भाई मेरे का कॉन्टेक्स्ट मांगता है, देखो जो खाना है वो खा, मेरे का कॉन्टेक्स्ट चाहिए। सो कॉन्टेक्स्ट कहाँ से आएगा, कॉन्टेक्स्ट हम लोग ला रहे हैं यहाँ ऊपर से, देखा हमने जो हमारा था ब्लॉग अडेप्टर, इस ब्लॉग अडेप्टर के अंदर हमने एक रखा कंस्ट्रक्टर की कॉन्टेक्स्ट, वो ये था कॉन्टेक्स्ट, ठीक है? और ये कॉन्टेक्स्ट का और ये कॉन्टेक्स्ट हमने कहा यूज किया था, पहले हमने ये कॉन्टेक्स्ट यूज किया था टू गेट अवर रिसोर्स, ठीक है? यहाँ पे देखा हमने कॉन्टेक्स्ट और रिसोर्स, सो ये होता है यूज कॉन्टेक्स्ट का, ठीक है? यहाँ पे मुझे एरर दे रहा है,
लेट मी इम्पोर्ट इट। तो क्या करना है, जस्ट प्रेस अल्ट प्लस एंटर एंड वो ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पे वो कर देगा इम्पोर्ट। ठीक है, कहाँ गया जाएगा, यहाँ पे ऑटोमेटिकली से इम्पोर्ट कर दिया। ठीक है, देन कॉन्टेक्स्ट एंड देन कॉमा ब्लॉग डिटेल, क्या रखा था मेरा नाम, हाँ ब्लॉग डिटेल। ठीक है, ब्लॉग डिटेल देन दो बार डबल कोलन एंड देन क्लास डॉट जावा। ठीक है, एंड इसके बाद क्या था, इसके बाद था मेरा स्टार्ट एक्टिविटी, स्टार्ट एक्टिविटी एंड देन इंटेंट। सारी चीजें तो क्या था, स्टार्ट का एक एक कैपिटल था, स्टार्ट एक्टिविटी एंड इंटेंट। ये एरर दे रहा है, क्या है एरर, अनेबल टू इंस्टॉल इंपोर्ट या मोस्ट मैसेज आया मुझे। सो क्या है, आई थिंक हाँ, सॉरी एरर ये था कि इधर पे जो है आपको ऐसा नॉर्मल, सॉरी आपको जो है कॉन्टेक्स्ट ऐसा सीधा डायरेक्टली स्टार्ट एक्टिविटी नहीं लिखना था, आपको लिखना था क्या, कॉन्टेक्स्ट डॉट स्टार्ट, अरे यार स्टार्ट एक्टिविटी। ठीक है, स्टार्ट एक्टिविटी एंड देन इंडेक्स। अरे बोल रहे जैसे कि यार इधर पे जो तूने जो हमारा था ब्लॉग एक्टिविटी का मेन एक्टिविटी, इधर पे तूने बस सीधा नॉर्मल लिखा स्टार्ट एक्टिविटी एंड इधर पे तूने लिखा था कॉन्टेक्स्ट एक्टिविटी। क्यों, क्योंकि जो स्टार्ट एक्टिविटी है ना, ये स्टार्ट एक्टिविटी इंटेंट का फंक्शन नहीं है, ये फंक्शन है किसका, हमारे कॉन्टेक्स्ट का। और मैं ऑब्वियसली मैंने अभी बताया था कि जो हमारा वो है, हमारा जो मेन एक्टिविटी है, ये बाय डिफॉल्ट खुद ही कॉन्टेक्स्ट है, राइट। सो इसलिए क्या करने का, कॉन्टेक्स्ट डॉट स्टार्ट एक्टिविटी। ठीक है, स्टार्ट एक्टिविटी मैं जैसा कि आपने देखा अभी मुझे एरर आया था, राइट। सो ऐसा मैंने क्या किया, मैंने इंटेंट बनाया, इंटेंट के अंदर कॉन्टेक्स्ट पास किया एंड देन डॉट डिटेल जिस क्लास मुझे जब मानना है वो, एंड देन मैंने लिखा क्या, कॉन्टेक्स्ट डॉट स्टार्ट एक्टिविटी। ठीक है, क्योंकि स्टार्ट एक्टिविटी जो फंक्शन है, जो एक एक्टिविटी को स्टार्ट करती है, वो कॉन्टेक्स्ट का फंक्शन है, इंटर्न का फंक्शन नहीं है। ठीक है, सो ये आया एंड मैं अभी सिंस मैंने चीजें कुछ ऐड वैड किया, उसके लिए मुझे अप्लाई चेंज नहीं करना पड़ेगा, उसके लिए करना पड़ेगा मुझे रन ऐप। ठीक है, रन ऐप किया एंड ये आया यहाँ पे। सो लाइक आप लोग को समझ रहे ना, हाँ कॉन्टेक्स्ट एक्टिविटी में भी, हाँ सही बोल रहे डीएससी डैनियल। ठीक है, सो आप लोग समझना अभी तक इतना क्या क्या हुआ है, क्योंकि हम ऐसा अगर समझे तो चैट बॉक्स में लिख दो यस। यस यस, समझ में। That's great to know. Thank you. क्योंकि ये वाला पार्ट मुझे समझने के टाइम लगा था, लाइक मैं जल्दी समझ नहीं पाया था, इसलिए मैं इसे जैसा मैं समझा ना, मैं वैसा वैसे समझाया। लाइक हम लोग जब प्रैक्टिकल ऐसा अपने से करेंगे तब YouTube में वीडियो आप अपलोड करते हो तो उसमें से देख के विल डू, बिकॉज़ फॉलो अप करना थोड़ा सा मुश्किल हो जा रहा था इसीलिए। ठीक है, सो मैं मिस्टर शशांक के बात से एग्री करता हूं। ठीक है, एंड देन ओके, सो अभी हमारा मेन एक्टिविटी सब आ गया एंड देन हम क्लिक करते हैं कि इसमें ब्लॉग पोस्ट। अभी देखो इसमें क्लिक करने से क्या हो रहा था, क्रिएट पेज खोला था। अभी जब मैं कार्ड भी मैं क्लिक करूंगा ना, देखा मेरा कैसा खुला इन डिटेल वाला पेज। सो ये ऐसा होता है जब दिस इज हाउ यू यूज टू कॉल न्यू अदर एक्टिविटी यूजिंग इंटेंट। अभी अगली चीज हमें ये करना है ना कि हमें क्या बोलते हैं, हमें जो है रिसोर्स पास करना है। ठीक है, अभी तक ये तो वही सेम बात हुई जो हम कल कर रहे थे, अभी थोड़ा नया वाला काम होगा। अभी ये काम होगा कि हम लोग यहाँ से कुछ डेटा पास करेंगे, इस इंटेंशन को डेटा पास करेंगे एंड वो जो डिटेल पेज है ना वहाँ पे हमारा डिटेल पेज, इस डिटेल पेज से हम वो डेटा कलेक्ट करेंगे। ठीक है, सो लाइक ऑब्वियसली बात है ना, अगर शेखर को मुझे कोई सामान चाहिएगा तो मैं सामान दूंगा शेखर को, तो ऑब्वियसली बात है ना शेखर सामान लेगा। तो सिमिलरली कमिंग बैक टू अवर स्लाइड, सो अगर आपको डेटा सेंड करना है ओवर इंटेंट, सो आपको दो फंक्शन होते हैं, एक होता है पुट एक्स्ट्रा एंड एक होता है गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा। तो पुट एक्स्ट्रा इज अ मेथड दैट इज यूज्ड फॉर सेंडिंग द डेटा इन की वैल्यू पेयर। ठीक है, अब की वैल्यू पेयर में हम सेंड करते हैं एंड दैट की वैल्यू पेयर कैन बी एनी वेरिएबल नेम एंड एनी वैल्यू। ठीक है, एंड इट कैन बी यू नो इंटीजर स्ट्रिंग फ्लोट, जो जानना डालो डालो पुट एक्स्ट्रा में, लेकिन एट द साइन ऑफ रिसीविंग एरिया। ठीक है, जो एक्टिविटी इंटेंट में कॉल हो रही है जिसको हम बोलते क्या रिसीविंग साइड, तो रिसीविंग साइड में अगर आपको डेटा कलेक्ट करना है सो वी यूज गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा। ठीक है, सो गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा इज अ मेथड फॉर गेटिंग दैट डेटा विच इज सेंड बाय द पुट एक्स्ट्रा। ठीक है, मैंने गलती से बाय बॉल लिख दिया क्योंकि मैंने एक ही शेयर रखा था। सो बाय द पुट एक्स्ट्रा
वैल्यू एंड द वैल्यू कैन बी यू नो एंड मेथड कैन बी गेट इंट एक्स्ट्रा एंड कैन बी गेट फ्लो एक्स्ट्रा। ठीक है, अगर आपको स्ट्रिंग को एक्स्ट्रा करना है, ठीक है, अगर मुझे मेरी मेन एक्टिविटी से मेरी डिटेल एक्टिविटी को अगर मुझे स्ट्रिंग पास करना है तो मैं यूज करूंगा क्या, मैं यूज करूंगा गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा। अगर मुझे मेरी मेन एक्टिविटी से मेरी डिटेल एक्टिविटी में इंटीजर पास करना है तो आई विल यूज गेट इंट एक्स्ट्रा एंड फॉर फ्लोट गेट फ्लोट एक्स्ट्रा। ठीक है, सो ये हम करते हैं अभी। सो क्या करो, कमिंग बैक टू अवर एंड्रॉइड स्टूडियो कोड, सो पहले हम लोग जो है ब्लॉग एडेप्टर के अंदर, क्योंकि देखो ना हमारा इंटर्न कॉल का ऑर्डर, हमारा इंटर्न कॉल हो रहा है हमारे ब्लॉग एडेप्टर से, तो क्या करो यहाँ पे इधर पे और नई लैंग्वेज को क्या इंटेंट, ठीक है, इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा। ठीक है, इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा। अभी इधर पे दो चीज होती है, एक होता है की, एक होता है वैल्यू। की और वैल्यू मतलब क्या कि कैसे बताऊं, अगर आपको हल्का सा अगर आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंट डिक्शनरी मालूम होगा क्या होता है, सो डिक्शनरी, ठीक है, सो लेट्स गो विद अवर नॉर्मल डिक्शनरी। सो जो आपकी जो होती है वर्ड डिक्शनरी, जो आप जो आप वर्ड डिक्शनरी यूज करते हो, तो कैसा है उसके अंदर अगर आपको कोई भी एक वर्ड की मीनिंग जानना, अगर आप उस वर्ड का मीनिंग देखना है, तो क्या करते हो आप उसका फर्स्ट लेटर देखते हो। जिससे अगर मुझे डिक्शनरी के अंदर एप्पल ढूंढना है तो मैं क्या करूंगा, मैं ए में जाऊंगा ना, क्योंकि हमारे दिमाग में पहले से एक की स्टोर है कि अगर मुझे एप्पल देखना है ना मुझे ए में जाना है, हाँ ना। तो वैसे सिमिलरली की वैल्यू होता है कि ये वैल्यू, ये जो इसका डेटा है, इस डेटा का की ये है, तो जब भी इस की को बुलाएगा डेटा ऑटोमेटिकली कॉल होगा। मतलब कैसा कि की वैल्यू कैसा होता है कि अगर कल आप बैठे हो गए हमारा जो रियाक्ट का वर्कशॉप लगा उसमें रह गए, वहाँ पे जो हमारा स्पीकर था इत्तेशाम, उसे बताया था कि कुछ की देती है एंड उसकी की कुछ होती है वैल्यू। ठीक है, अभी चलेगा एरर देगा, ठीक है, मेरा एक वेरिएबल हो गया ए, ठीक है, अभी समझ लो कि मेरा वेरिएबल ए है, तो जब भी मैं ए डॉट ए एस डी करूंगा ना, ठीक है, जब भी मैं ए डॉट ए एस डी करूंगा तो मुझे आंसर क्या आएगा, मुझे आंसर आएगा ए ए बी ए डी। ठीक है, समझ लो क्या, जब भी मैं ये वाले की को कॉल करूंगा ना, जब भी मैं इस की को कॉल करूंगा मेरा ये वाला डेटा हमेशा आएगा, समझे। सो वैसे सिमिलरली हमारा पुट एक्स्ट्रा के अंदर दो चीज आती है, पहला चीज आती है की, जो आपका रहेगा रिसीविंग साइड, वो उस की को बुलाएगा, वो वहां पे ऐसा नहीं आएगा कि ये डेटा ऑटोमेटिकली आएगा, ऐसा कोई भी चीज ऑटोमेटिकली आती नहीं है, ये कोई यू नो इट्स नॉट एनी मैजिक शो। सो कोई भी चीज अगर आपको वहां से एक्स्ट्रैक्ट करना है, अगर आपको गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा मेथड या गेट इंटीजर मेथड और गेट फ्लोट एक्स्ट्रा मेथड यूज करना है, सो यू नीड टू गेट द वैल्यू यूजिंग द की। अब की कैसे पास करते हैं, की पास करते हैं ऐसे, तो पहला यहाँ पर आओ, यहाँ पे डबल कोड के यहाँ लिखो जो भी आपको की देना है। ठीक है, मैं देता हूँ क्या टाइटल, ठीक है, मैं दिया नाम टाइटल, जो देखो यहाँ पे जिस में टाइटल लिखा यहाँ ऑटोमेटिकली नेम लिख के आ गया, देखा, क्यों, क्योंकि ये लोग की को नेम बोलते हैं एंड देन कॉमा जो भी मुझे डेटा पास करना है। अभी पर टेम्परेरी में क्या डेटा पास करता हूँ, मैं लिखता हूँ कि ये ले टाइटल, ठीक है, ये ले टाइटल, एंड देन सिमिलरली मेरे को क्या पास करना है, मेरे को पास करना है डिस्क्रिप्शन। ठीक है, क्या करूंगा, लिखूंगा इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा एंड देन कंटेंट एंड देन कॉमा, मैं लिखता हूँ ये ले कंटेंट। ठीक है, सो अभी मैं इमेज पास ही करूंगा, अभी जैसे नो लेट्स स्टिक विद टाइटल एंड कंटेंट। ठीक है, सो यहाँ पे गेट पुट एक्स्ट्रा एंड गेट पुट एक्स्ट्रा, मैंने दो चीज कर लिया, हाँ, एंड सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस। सो अभी जो मैं था ब्लॉग एडेप्टर में, मैंने यहाँ से डेटा पास कर लिया, अभी मुझे कहाँ जाना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा रिसीविंग साइड में। अब मैं मेरा रिसीविंग साइड क्या है, मेरा रिसीविंग साइड है मेरा ब्लॉग डिटेल। ठीक है, मेरा ब्लॉग डिटेल क्या है, इधर पे। तो अभी इस ब्लॉग डिटेल में आया, हाँ, अभी इसके अंदर जो है लेट मी जस्ट आ गया, हाँ, सो मेरा जो ये ब्लॉग डिटेल है, अभी मैं इसके अंदर आ गया, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे सेल्फ कंटेंट व्यू है सब। सो क्या करो, इधर भी नीचे आओ, पहले जो है मैं क्या करता हूँ, मेरा जो डिटेल व्यू था कहाँ गया मेरा, ब्लॉग डिटेल, हाँ, ठीक है, अभी इसके अंदर जो है ना मैं दो टेक्स्ट व्यू ताकि हमें इनपुट आउटपुट आए। सो आउटपुट कैसे आएगा, मैं आउटपुट डालूंगा, इसको ले लो, हाँ, एंड देन यू नो इसका क्या करता हूँ, मैं सब कंसर हटाता हूँ, मैं चैन हटा एंड आया ऊपर, ठीक है, एंड देन मैं नीचे दूसरा उठाऊंगा एंड देन इस ना, अभी जैसे जस्ट टेम्पररी में कुछ भी कर रहा हूँ, जीरो किया एंड इसको मैं नीचे लाऊंगा
एंड इसको मैं यहाँ नीचे लाऊंगा एंड इसको यहाँ लाऊंगा एंड इसको मैं यहाँ लाऊंगा। ठीक सो अभी तक शायद मैं आपको एक चीज बताया नहीं है, वो एक चीज एक कंपोनेंट है जिसको बोलते हैं चेन। अभी चेन क्या होता है ना, चेन होता है एक ऐसे सिनेरियो में, अभी देखो ना कैसा मैं डिटेल इन डिटेल वाला पेज का टेक्स्ट व्यू है, ये कैसा एकदम ऊपर चिपका हुआ है एंड मेरा टेक्स्ट व्यू है बीच में, तो लाइक क्या है दोनों के बीच में स्पेसिंग ऐसा ही नहीं है। सो एक आता है जिसको बोलते हैं हम चेन। ठीक है तो जैसे आप जो है क्या करो, आप जो है इन दोनों का सेलेक्ट करो। ठीक है ऐसा कहते हैं नॉर्मल कहते हैं सेलेक्ट करो एंड देन इसमें करो कोई भी एक व्यू में ना करो राइट क्लिक एंड यहाँ पे आएगा आपको क्या कंस्ट्रेंट कंपोनेंट ट्री से इन दोनों का सेलेक्ट करो। ठीक है शिफ्ट दबा के, ठीक है शिफ्ट दबा के दोनों दिखा दूंगा कैसे, देखो शिफ्ट दबाओ एक में क्लिक किया देन दूसरे में ऑब्वियस शिफ्ट दबाओ तो इसे दोनों सेलेक्ट हो गए, इसमें करो राइट क्लिक। ठीक है राइट करने के बाद यहाँ पर आया आपको चेन, चेन के बाद क्लिक करो क्रिएट वर्टिकल चेन, क्रिएट हॉरिजॉन्टल चेन, जो चीज आपको चाहिए होगा मैं ज्यादा भी क्रिएट वर्टिकल चेन। इसी वर्टिकल चेन क्या देखो कैसा दोनों जो है दोनों के बीच में स्पेसिंग डिस्टेंस होगा, लाइक सब जो है अभी आपस में स्पेसिंग सब जो है आपस में सब में डिस्टेंस स्पेसिंग का है ना। अभी ये हो गया एंड देन अगेन वही सेम खत्म, मैं इसको देता हूँ टाइटल, इसको देता हूँ टाइटल टाइटल डिटेल टाइटल। ठीक है डिटेल टाइटल दिया मैंने इसको टाइटल दिया मैंने हाँ एंड इसको करता हूँ मैं क्या सॉरी री फैक्टर करता हूँ एंड देन सिमिलरली इसको मैं करता हूँ क्या डिटेल डिटेल डिटेल्स कंटेंट। ठीक है एंटर एंड री फैक्टर। ठीक है अभी मैं दो आ गया एंड वापस आऊँगा कहाँ पे अपने ब्लॉक डिटेल में एंड अभी जो मैं फिलहाल के लिए मैं यूज करता हूँ फाइन व्यू बाय आई डी, भले मुझे मालूम है आप लोग बोले कि गलत बातें गंदी बात है। ठीक है सो लेट अस नो फॉर टेम्पररी टाइटल टेक्स्ट इक्वल टू क्या देगा मेरा टेक्स्ट व्यू। ठीक है इक्वल टू क्या देगा फाइन व्यू बाय आई डी आर डॉट आई डी डॉट ब्लॉग डिटेल तथा डिटेल डिटेल टाइटल एंड देन नीचे से करता हूँ मेगा कंट्रोल डी। अभी देखो अगर आपको कोई भी लैंग्वेज कॉपी करना है ना नीचे तो वीएस कोड के नाम क्या यूज करते हैं, वीएस कोड का यूज करते हैं क्या अल्ट शिफ्ट और डाउन, लेकिन हमारे एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर वो अल्ट शिफ्ट और डाउन जो यूज किया लोगों ने ये यूज किया हमारा लाइन मूविंग के लिए। सो अगर आपको कोई भी लाइन कॉपी पेस्ट करना है इन वीएस कोड एंड यू नीड टू यूज कंट्रोल प्लस डी। ठीक है एंड अभी आप बोलोगे कि यार फिर कंट्रोल प्लस डी क्या है, क्योंकि वीएस कोड कहना जो हमारा कंट्रोल प्लस डी था वो था सिमिलर टेक्स्ट को या सिमिलर चीज को जो भी चीज यहाँ पे जैसा यहाँ पे टेक्स्ट यहाँ पे टेक्स्ट है तो अगर मुझे इन दोनों को साथ में चेंज करना है तो मैं कैसे हम लोग वीएस कोड कहते थे ना कंट्रोल पर डी, यहाँ पे कंट्रोल पर डी नहीं है उसका शॉर्टकट यहाँ पे अल्ट प्लस जे, तो जिसे मैं अल्ट प्लस जे दबाऊंगा सो वो जो भी मैं सिमिलर चीज लेगी ना वो उसको सेलेक्ट कर लेगा। ठीक है यहाँ पे देखो कैसे मैं साथ में लिख रहा हूँ, सो ये चीज जो है वापिस से रिवाइज कर देता हूँ, वीएस कोड का कंट्रोल प्लस कंट्रोल प्लस डी है यहाँ में अल्ट प्लस जे। ठीक है एंड वी एस कोड अरे यार एंड वी एस कोड का अल्ट प्लस क्या था अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस एरो की इधर पे है अल्ट प्लस कंट्रोल प्लस डी। ठीक है कंट्रोल प्लस ठीक है ये कोई शॉर्टकट है ये मेरे को बहुत टाइम लगा ढूंढने में आप तो शेयर कर लो। ठीक है अभी यहाँ गया एंड देन अभी क्या करना है, अभी मुझे इन दोनों का टेक्स्ट को करना है तो क्या करूंगा टाइटल डॉट टेक्स्ट। अभी यहाँ आती है मेन बात, अभी अगर मुझे एक ब्लॉग अगर मुझे इंटेंट के थ्रू कोई भी डेटा निकालना ना ऐसा करना है उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे लिखना पड़ेगा एक्टिविटी। ठीक है एक्टिविटी क्वेश्चन मार्क डॉट intent question mark dot get string ठीक है get string and then वो जो हमें वहां पे key pass किए थे वो and then to string ठीक है सर let me just let the first solve with error क्या error है this all error this
सो एक्टिविटी के अंदर जैसे ऑब्वियसली मैं बोला कि एक्टिविटी के अंदर दिस आता है, एक्टिविटी नहीं क्योंकि वो कॉन्टेक्स्ट ऑब्वियसली बात है, ठीक है। सो दिस डॉट इंटेंड और एक्स्ट्रा डॉट गेट एक्स्ट्रा गेस्टिंग। सो लेट्स सी कि क्या हो रहा है यहाँ पे एक्चुअली। एक मिनट, मुझे जरा कुछ मैसेजेस आ गए। हाँ, सो यहाँ पे कैसा हो रहा है कि अगर आपको इंटेंट के थ्रू कुछ निकालना है ना डेटा, तो क्या आता है जो उसका है इंटेंट डॉट लाइक कॉन्टेक्स्ट, जो भी आपका कॉन्टेक्स्ट है, जैसे हम लोग मेन एक्टिविटी का हमारा कॉन्टेक्स्ट क्या होगा दिस, ठीक है। दिस डॉट इंटेंट डॉट एक्स्ट्रा डॉट गेट स्ट्रीम। अगर आपको बोला गया जैसे कि फिर क्वेश्चन मार्क डॉट क्या है, ये क्वेश्चन मार्क डॉट जो है ये नल सेफ्टी, क्या है नल सेफ्टी। अभी ऐसा भी हो सकता है ना कि आप एक इंटेंट से दूसरे इंटेंट में कुछ नल ही भेज रहे हो, है ना। ऐसा भी हो सकता है ना कि गलती से नल चला गया हो, क्योंकि ऑब्वियस बात है कुछ कुछ भी हो सकता है हमारे डेवलपमेंट में। सो वो नल ना जाए, और जब भी नल आता है ना वेरिएबल, जब भी कोई भी वैल्यू नल पास होती है, सो हमारा कंपाइलर जो है उसे हैज एरर डिटेक्ट करता है एंड उसे ऑटोमेटिकली क्रैश हो जाता है। तो ताकि हमारा वेबसाइट हमारा जो है ऐप क्रैश ना हो, अगर नल वैल्यू जाए उसके हमें क्या, उसके हमें यूज किया क्या क्वेश्चन मार्क डॉट। तो क्वेश्चन मार्क डॉट जो ये है क्या नल सेफ्टी, ठीक है। सो हमने वो बाबा नल सेफ्टी क्या कि क्वेश्चन मार्क डॉट नल सेफ्टी। एंड देखो ये इंटेंट जो है हमारा एक्टिविटी के अंदर जो है ना, जो हमारा होता है कॉन्टेक्स्ट, उसके अंदर एक होता है फंक्शन इंटेंट। उस इंटेंट के अंदर एक फंक्शन है एक्स्ट्रा, एंड उस एक्स्ट्रा के अंदर सॉरी फंक्शन नहीं प्रॉपर्टी, इंटेंट जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी के अंदर एक्स्ट्रा है, एंड उस एक्स्ट्रा के अंदर एक फंक्शन है गेट स्ट्रिंग, ठीक है। सर यहाँ पे देखो ना, अगर हम जाएंगे ऑप्शन कैसा था हमारा गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा, सो वो एक्चुअल में ये था, ठीक है। ये एक्स्ट्रा यहाँ है गेट स्ट्रिंग, एंड देन की पास करो, एंड ये टू स्ट्रिंग आपको मालूम है क्या है, टू स्ट्रिंग जो है उसको कन्वर्ट करेगा स्ट्रिंग में, ठीक है। सो अभी अभी सारे बाउंस मारे, लेट मी जस्ट यू नो रन इट, तो एक बार रन होगा तो आपको समझ लेंगे एक्चुअल में हुआ तो क्या हुआ, ठीक है। एंड देन इक्वल टू दिस नल सेफ्टी इंटेंट, ठीक है, इंटेंट डालना इंटेंट क्वेश्चन मार्क डॉट एक्स्ट्रा क्वेश्चन मार्क डॉट एंड देन गेट स्ट्रिंग, एंड देन की क्या थी मेरी कंटेंट, ठीक है, की थी मेरी कंटेंट, एंड देन टू, ठीक है। अब जब मैं इसको करूंगा रन, और मैं रन करूंगा तो देखिए क्या होता है। 327 हो गया, ओह माय गॉड, आधा घंटा बाकी है। ठीक है, सो मेरा गेटर व्यू रन हो रहा है, इंस्टॉल हो गया। ठीक है, अगर मैं कोई भी पोस्ट में क्लिक करूंगा ना, अगर मैं जिसे ब्लॉग पर में क्लिक किया तो देखो यहाँ पर आया, ओके टेक्स्ट नहीं आया, नहीं आया, ये लेट आ गया, ओला चाहे में से गलती हो गई है, ओला रे कौन सा वाला है स्क्रीन, तो ठीक है। हाँ, तो मैंने गलती से दोनों ही डीजे डायल कर दिया थे। सो क्या करना है, एक डिटेल टाइटल है, एक रहेगा मेरा डिटेल कंटेंट, ठीक है। सो मैं से यू नो फाइंड, ये होता है रीजन जो हम लोग फाइंड व्यू आईडी नहीं करते, क्योंकि आपको सारी सारी आईडी जो है ना वो याद करना पड़ता है, ठीक है। ऑफिस रिटर्न है ना, मुझे अब सही चलेगा, अब सही चलेगा। लेकिन यहाँ ऑपोजिट लिख क्या कहता है ना, ये ले कंटेंट, ठीक है, ये ले कंटेंट क्यों आया, क्योंकि उसने ये कॉन्टेक्स्ट टेक्स्ट के अंदर ही डाल दिया था टाइटल, ठीक है। अभी से रन हो रहा है ब्लॉग ही, एंड हाँ अभी जब मैं क्लिक करूंगा किसी भी ब्लॉग में, तो यहाँ पे लिख क्या है, ये ले टाइटल ये ले कंटेंट, ठीक है। जो हमारा टाइटल कहने क्या था, अभी दिखाता हूँ कहाँ गया हमारा एडाप्टर। सो हमने टाइटल कहने क्या, अरे यार हमने टाइटल कहने क्या पास किए थे, ये ले टाइटल जो यहाँ पर आ गया, एंड हमने कंटेंट में क्या पास किए थे, ये ले कंटेंट जो नीचे कंटेंट में आ गया। सो आप लोगों को समझा ना कि कैसे हम लोग इंटेंट के अंदर डेटा पास करते हैं यहाँ से वहाँ, चैट यस ली दो चैट में, है ना, ठीक है। तो मूविंग ऑन, अभी चैट क्या बोलते हैं, इंटेंट यूज करना तो है अच्छी बात, इंटेंट लाइक या ओके ओके टाइप है,
लेकिन इंटेंट क्या है ना, बार बार जो है मेन एक्टिविटी को यूज करने का जो है थोड़ा वो भी है, ड्रॉबैक भी है. सो द मेन रीजन ना कि हम लोग अभी क्या यूज करने वाले हैं, हम लोग यूज करने वाले हैं फ्रेगमेंट. द मेन रीजन टू यूज अ फ्रेगमेंट इज फॉर बैक स्टैक एंड लाइफ साइकिल फीचर. अभी बैक स्टैक एंड लाइफ साइकिल फीचर्स क्या होता है ना कि लेट मी जस्ट एक्टिवेट द जाता है व्हाइट बोर्ड. ठीक है, एंड स्टार्ट न्यू व्हाइट बोर्ड. Turn on link, so I will send, yeah. And then yeah. So मतलब बैक स्टैक के बारे में तो जान जाए तो अच्छा रहता है. सो बैक स्टैक क्या रहता है, ये कर दो. सो जब भी आप ठीक है, हाँ, सो जब भी आप मेन एक्टिविटी खोलते हो ना, जब भी आप अपना एप्लीकेशन लॉन्च करते हो, तो सबसे पहले आपका मेन एक्टिविटी कॉल है. ठीक है, सबसे पहले आपका जो है मेन, आपका जो है मेन एक्टिविटी कॉल होता है. आप जब भी कोई भी दूसरे बटन पे क्लिक करते हो ना, अब जब भी आप कोई दूसरे पेज में आते हो, तो क्या करता है वो ये पेज को जो है ओवरराइड करता है. ठीक है, लाइक क्या करता है वो इसी पेज को ओवरराइड कर देता है कभी कभार, और कभी कभार ओवरराइड नहीं करता. लाइक यहाँ पर अगर आए हम लोग इसमें, तो इसमें हमारा बैक बटन चल रहा है. ठीक है, लेकिन अब जब इसमें जाओ तो हाँ, तो अब देखा कैसे मैं ब्लैक करता गया और मेरा ब्लॉग भी लिख के आया. अब ये क्यों, क्योंकि ये था बैक स्टैकिंग. वैसे क्यों, उसने क्या किया, उसने हमारा जो था जो हमारा था क्या बोलते हैं नेविगेशन हमारा था इंटेंट जो हमारा था ऐप, उसने क्या किया, उसने पहले स्प्लैश स्क्रीन रन किया. ठीक है, मैं लिखूंगा ने भी. ठीक है, उसने क्या किया, उसने यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन, अभी बस समझ लो. ठीक है, उसने क्या किया, आप जैसे आपका एक्टिविटी लॉन्च हुआ, आपने ऐप क्लिक किया, आपका स्प्लैश स्क्रीन आया, आपके स्प्लैश स्क्रीन के ऊपर आपका मेन एक्टिविटी आया. हाँ ठीक है, आपका मेन एक्टिविटी का काम हो गया. तो अभी जब आपने क्लिक किया, किस पे आपने क्लिक किया, कौन है मस्ती में करना थोड़ा यार. ठीक है, सो क्या क्या उसने मेन इसमें करता हूँ. ठीक है, उसने क्या किया, उसने मेन एक्टिविटी लाया. मेन एक्टिविटी में आप गए क्रिएट में, तो उसने क्रिएट लाया. अब जैसे आप बैक बटन दबाए, उसने क्या किया, उसने इसको कर दिया डिस्ट्रॉय. ठीक है, उसने क्रिएट पेज उसको डिस्ट्रॉय कर दिया. अब जब आपने वापस ब्लॉग डिटेल में क्लिक किया, तो वो उसने ब्लॉग डिटेल की जो एक्टिविटी है, उसने इसके उसके ऊपर क्या है, एक ऐसा है ना स्टैक के ऊपर स्टैक आ रहा है. अब जिस अब जैसे जैसे बैक बटन दबाते जाओगे, वैसे वैसे वो हर एक एक्टिविटी को डिलीट करता जाएगा. लेकिन कभी कभार हमें ये ऐसी चीज चाहिए नहीं होती. हमें क्या चाहिए कि एक बार आप आ गए तो ऑफिस पीछे ना जाओ. और साथ ही में दूसरी बात क्या होती है फ्रेगमेंट, क्योंकि फ्रेगमेंट का दूसरा मेन यूज होता है उसका रीयूजिबिलिटी. लाइक एक्टिविटी का बार बार रीयूज नहीं कर सकते, लेकिन आप फ्रेगमेंट का बार बार रीयूज करते हो. लाइक अभी फॉर एग्जाम्पल समझ लो कि मैं एक ऐसा बनाना हूँ एप्लीकेशन कि जो टैब में अलग दिखेगा, हाँ, जिसका ओरिएंटेशन टैब में अलग रहेगा और मेरे मोबाइल में अलग रहेगा. लाइक समझ लो कि मैं बना रहा हूँ मेरा एक्सपीरियंस ट्रैकर. ठीक है, मैं बना रहा हूँ मेरा एक्सपीरियंस ट्रैकर. सो मेरा एक्सपीरियंस ट्रैकर का मैं एक ऐसा ऑप्शन रखा हूँ कि जब यूजर जो है यूज करेगा, क्या बोलते हैं मेरा एक्टिविटी यूज करेगा, जब मोबाइल यूज करेगा मेरा, सो उस मोबाइल के अंदर जो है उसे बस दिखेगा उसका सारा एक्सपीरियंस. लेकिन जब वो जो होता है क्या बोलते हैं एक्सपीरियंस का रिकॉर्ड, उसको वो दिखेगा. लेकिन जब यूजर टैब में जाएगा या फिर कोई लेट्स से हमारा सैमसंग का फोल्ड मोबाइल यूज करेगा, तो उसे क्या दिखेगा, उसे जो है उसके क्या बोलते हैं एक्सपीरियंस का ट्रैक भी दिखेगा, जो जितने भी किया है ट्रांजेक्शन उसका रिकॉर्ड भी दिखेगा. साथ ही साथ में उसके उसका क्या बोलते हैं उसके वॉलेट में कितना पैसा है और अलग अलग वॉलेट ऐसा सब समझ लो. ठीक है, कि अलग अलग वॉलेट में समझेगा कि यूजर जो है अपना अलग अलग वॉलेट बना सकता है एंड अलग अलग वॉलेट का अलग अलग ट्रांजेक्शन दे सकता है. तो मैं चाहता हूँ कि जब यूजर टैब यूज करे तो उसे वॉलेट एंड ट्रांजेक्शन दोनों दिखे, लेकिन जब यूजर मोबाइल यूज करे तो उसे बस सिर्फ और सिर्फ अपना ट्रांजेक्शन का रिकॉर्ड दिखे. एंड अगर उसे अपना यूज करना है क्या वॉलेट ऐसा जाना है वॉलेट में जाना है, तो उसे नीचे का क्लिक करना पड़ेगा. सो क्या लाइक क्या मैं अपना एप्लीकेशन का ओरिएंटेशन चेंज कर रहा हूँ. ये सिमिलर है जो आपका सी एस एस में आप कहते हो ना मैक्स विड, हर अलग अलग विड साइज में अलग अलग विड अलग अलग विड साइज में अलग अलग कंप्यूटर दिखाते हो. सिमिलरली फ्रेगमेंट का भी फ्रेगमेंट एकदम काइंड ऑफ यू नो लाइट वेट होता है. एंड नो जस्ट लेट मी शेयर माय स्लाइड. ठीक है, स्लाइड शो. सो फ्रेगमेंट क्या है, फ्रेगमेंट आर नथिंग बट अ सिंपली रीयूजेबल पीस ऑफ योर ऐप यूजर इंटरफेस. ठीक है, स्वीट एंड शॉर्ट इसका क्या बोलते हैं समरी. एंड फ्रेगमेंट की ना लाइफ साइकिल होती है. सो जैसे हर आपकी एक्टिविटी की भी होती है लाइफ साइकिल, वैसे फ्रेगमेंट की भी होती है लाइफ साइकिल. लाइक आप जब अपने ऐप में क्लिक करते हो, तो आपको जो होता है एक्टिविटी वो पहले इनिशियलाइज होता है,
एंड देन आप जब उसको ब्लैक दबाते हो तो वो मेमोरी से रिमूव होता है एंड देन उसका अपीयरेंस एंड डिसअपीयरेंस अलग होता है. सो ऐसे वैसे सिमिलरली हमारा फ्रेगमेंट का भी होता है लाइफ साइकिल. एंड फ्रेगमेंट का है ना पार्ट स्टेट लाइफ साइकिल के, पहला है इनिशियलाइज, दूसरा है क्रिएटेड, सेकेंड है स्टार्टेड, चौथा है रेज्यूम एंड पांचवा है डिस्ट्रॉयड. अभी बोल रहे यार जबकि इतना अलग अलग लाइफ साइकिल की जरूरत क्या है, तो इतना अलग अलग लाइफ साइकिल की जरूरत ये है कि पहला तो ये है कि यूजर का जो मोबाइल का ऐप है, अभी आपको मालूम है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस कर रही है, यूजर चाहता है कि उसका मोबाइल का एप्लीकेशन जल्दी फास्ट रन हो एंड साथ ही में उसका जो मोबाइल है वो हैंग ना मारे. मतलब पहले जमाने में क्या होता था कि, और दूसरी बात जो हमारा फ्रेगमेंट है ये इंट्रोड्यूस हुआ है इन अवर एंड्रॉयड 3.0. ओके, सो अगर आप अपना एपीआई लेवल अपने प्रोजेक्ट का रखोगे लेस देन एक्टिविटी एंड्रॉयड 3.0 ना, लाइक कुछ लोग रखते हैं, अगर आप अपना रखोगे एपीआई लेवल लेस देन एंड्रॉयड 3.0 देन योर प्रोजेक्ट कैन नॉट हैव फ्रेगमेंट. ठीक है, तब वो टाइम आपके प्रोजेक्ट कैन नॉट फ्रेगमेंट नहीं होगा, वो आपको जो एंड्रॉयड एरर देगा बोलेगा तुमने एपीआई लेवल कम रखा. सो टू यूज एपीआई टू यूज फ्रेगमेंट इन एप्लीकेशन यू नीड टू हैव योर एपीआई लेवल ऑफ एंड्रॉयड ग्रेटर देन 3.0. ठीक है, तो ये जोड़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कभी कभी इंटरव्यू में या फिर यूजर से कभी कभी गलती हो जाती है, क्योंकि जब यूजर वो चार्ट देखता है ना कि कितना एपीआई लेवल रखूंगा तो मेरा कितना परसेंटेज ऑफ एंड्रॉइड मोबाइल में चलेगा, तो यूजर हमेशा ये चाहते हैं कि सब ये चाहेगा ना कि उनका जो ऐप है वो सबसे ज्यादा परसेंटेज ऑफ मोबाइल में चल रहा है. तो कभी कभी लोग जो है दोस्त में आके होस्ट खो देते हैं. तो ये जो है लाइफ साइकिल हर फ्रेगमेंट का होता है 5 लाइफ साइकिल. सो ऐसे भी हो सकता है ना कि जब आपका जो फ्रेगमेंट इनिशियलाइज हो तो आप अगर like, scenario that whenever your app fragment is initialized, you want to perform some tasks. ठीक है, and when your fragment is created and you want to perform another task, and then when it is started, then you want to perform another task, and when you want to guess whether hand is here, is there any doubt? If you don't mind, एक question पूछ सकता हूँ आपसे? Yes, yes, you can ask. जैसे आपने बताया कि जैसे कि अगर किसी किसी का कोई भी चाहता है कि जैसे मेरा कम से कम उसमें चले मेरा एप्लीकेशन, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने कोई एप्लीकेशन बनाया जैसे कि चल गया, जैसे कि मुझे 5 में चलाना है, कम से कम उसका 5 का चाहिए उसमें लॉलीपॉप पे. ओके, अगर अगर मुझे किसी एप्स का पता करना हो कि अगर ये किस उस पे ये मिनिमम किस उस पे किस वर्जन पे चल सकता है तो कैसे पता करेंगे? हाँ, तो पता चल सकता है कि मेरे पास अभी तो मेरा टैब नहीं है, तो मेरे पास जो है मेरा सैमसंग का टैब 1.0 जिसके अंदर एंड्रॉइड का कम वर्जन, लाइक उसमें एंड्रॉइड 4 रहा है, लाइक एंड्रॉइड 4 नहीं है, बहुत पुराना एंड्रॉइड उसके अंदर. सो जब मैं अपना उस ऐप के अंदर व्हाट्सएप अपने टैब में जब मैं अपना व्हाट्सएप इंस्टॉल करने जा रहा था ना, तो मुझे प्ले स्टोर में लिख के आया था कि योर डिवाइस इज नॉट कैपेबल ऑफ इंस्टॉलिंग दिस ऐप. तो अगर जो अगर आपका मोबाइल नहीं रहेगा ना एप्लीकेबल इंस्टॉल करने का, सो जो गूगल प्ले स्टोर है, गूगल प्ले स्टोर ही जगह है जहाँ पे आप अपना एप्लीकेशन करते हो इंस्टॉल. ऐसा हुआ नहीं कि आप जाके बोलो फेसबुक मार्क जगह पर भाई मुझे व्हाट्सएप कॉपी लेनी ना, आप जाते हो गूगल प्ले स्टोर में, गूगल प्ले स्टोर के अंदर जाके आप इंस्टॉल करते हो. तो गूगल प्ले स्टोर के अंदर ही जो है वो जब अपना ऐप करोगे ना डिप्लॉय, तभी जो आपकी वो उसको कैप्चर करता है. सो मिनिमम एसडी के वर्जन बोले, सो वो डायरेक्टली बोलेगा कि योर डिवाइस इज नॉट एप्लीकेबल टू इंस्टॉल दिस एप्लीकेशन. ओके, थैंक यू एंड वेलकम. हां, Ricky, your mic is off. Okay, I'm really sorry for that. So yeah, हम कह रहे हैं कि we were in fragment life cycle. So initialize जो है ये वाला जो है function ये call कब होता है जब आपका fragment is instantiated, and then create कब होता है जब आपका application create होता है जब आपका जो है view
ये आपका कीड़े वाला होता है लाइफ साइकिल का स्टेज, जहाँ पे आपका फ्रेगमेंट का जो होता है ना लेआउट, वो और आपका फ्रेगमेंट दोनों साथ में बाइंड होते हैं। एंड स्टार्टेड कब होता है, जब जो लेआउट है, जब पॉपअप हुआ ना, जैसे जैसे आपका फ्रेगमेंट का और लेआउट दोनों बाइंड हो गए, देन वी कम इन स्टार्टेड। एंड रिज्यूम कब होता है, रिज्यूम जब होता है जब यूजर जाता है अपनी होम स्क्रीन में, जैसे होता है कभी का हम हमारा एप्लीकेशन चल रहा है, हम एप्लीकेशन चलते चलते जैसे होम स्क्रीन में चले गए, तो वो वहाँ आता है रिज्यूम। एंड डिस्ट्रॉय कब, जब आप अपने एप्लीकेशन को डिस्ट्रॉय कर दो। सो रिज्यूम को सही से एक्सप्लेन करने का तरीका क्या है, आपको मालूम होगा जब आप अपने गाने सुनते हो अपने मोबाइल में अपना गाना सुनते हो, सो आप अपने ऐप को बंद कर देते हो, लाइक जो जो होता है आपका म्यूजिक ऐप होता है, आप उसको बैकग्राउंड में रन करते हो और बैकग्राउंड में ही वो जो है आपका गाना करता है रन, राइट। सो वो जब आप अपने एप्लीकेशन को डालते हो ना इन बैकग्राउंड स्टेज, देन इट इज ट्रांसफर टू योर रिज्यूम स्टेज, ठीक है। एंड देन वंस यू जस्ट डिस्ट्रॉयड योर एप्लीकेशन, डिस्ट्रॉय कैसे करते हैं कि वो है ना कि जो हमारा रहता है हिस्ट्री, जो हमारी ऐप की ओपन हिस्ट्री होती है, उसमें जाके हम ऐसा ओपन ऐप की हिस्ट्री में जाके हम लोग ऐप को डिस्ट्रॉय करते, तो जब वहाँ पे एक बार डिस्ट्रॉय हो गया तो देन योर एप्लीकेशन इज डिस्ट्रॉयड, ठीक है। सो आई थिंक वी नीड ब्रेक, ठीक है, लाइक वी नीड ब्रेक, सो वी विल मीट एट 3:51। आज का जो है शायद सेशन थोड़ा मैं तो लॉन्ग करूँ, क्योंकि आई वॉन्ट टू शो यू गाइस हाउ टू क्रिएट फ्रेगमेंट, सो दैट tomorrow when we will have a final day, then we can you know show you that how to use Jetpack Compose. आज लगता है Jetpack Compose use नहीं हो पाएगा. Okay guys, so let's meet at 3:55, 3:51. ठीक है, so 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, तो आप भी आराम कर लीजिए, then we will meet. Okay.
Okay guys, welcome back from the break. So before break, I just taught you guys that how to use intent and how to pass a message between intent, and now we are going to start about a fragment. ठीक है, so we left over here with a life cycle of fragment. So we discuss about what are the different five type of state in fragment. Now we will talk about different functions that are called using during each of the state. So क्या होता है ना कि हर एक स्टेट के टाइम है ना, जब भी हर एक स्टेट कॉल होता है ना, तो हर अलग अलग टाइप ऑफ फंक्शन कॉल होते हैं. सो लाइफ साइकिल स्टेट कैसा होता है कि वी हैव क्रिएटेड, लाइक जब आपका लाइफ साइकिल चालू हुआ, फिर जब सॉरी जब आपका लाइफ सेशन क्रिएट हुआ, फिर जब आपका लाइफ सेशन स्टार्ट हुआ, फिर जब आपका लाइफ सेशन रिज्यूम हुआ यानी ऑफिस से स्टार्ट हुआ. सो ये अलग अलग लाइफ साइकिल के स्टेजेस है. सो कैसा होता है, जब आपका एप्लीकेशन फर्स्ट टाइम बनता है ना, आपका फ्रेगमेंट हो गया, आपका एक्टिविटी हो गया. सो लेट्स यू नो जस्ट मेनली फोकस ऑन फ्रेगमेंट. सो जब भी आपका फ्रेगमेंट क्रिएट होता है ना, सो क्रिएशन के टाइम तीन फंक्शन कॉल होते हैं. एक है ऑन क्रिएट, ऑन क्रिएटेड व्यू एंड ऑन व्यू क्रिएटेड. सो अभी आप लोग अभी एडेप्टर में आपको मालूम है कि यहाँ पे वी हैव ऑन व्यू बाइंडिंग, तो वो अलग है और ये अलग है. सो ऑन क्रिएटेड क्या कहते हैं, तो ऑन क्रिएटेड इज अ फंक्शन दैट इज कॉल्ड व्हेनेवर द फ्रेगमेंट इज इंस्टेंशिएटेड. ठीक है, एंड हाउ एवर देखो यहाँ पे ऊपर लिख के लगा हूँ कि द फ्रेगमेंट हैज बीन इंस्टेंशिएटेड एंड इज इन द क्रिएटेड स्टेज. हाउ एवर इट्स करस्पॉन्डिंग व्यू हैज नॉट बीन क्रिएटेड येट. मतलब क्या कि उस फ्रेगमेंट के रिलेटेड जो भी था लेआउट, जो भी था XML फाइल था, वो अभी तक बना नहीं है. अभी तक बस फ्रेगमेंट माना था. जस्ट यू नो रिमेंबर गाइस कि फ्रेगमेंट अलग है एंड उस फ्रेगमेंट के रिलेटेड जो लेआउट है वो अलग है. ठीक है, ये दो अलग ही लाइफ साइकिल होते हैं. सो अभी फ्रेगमेंट हमारा बना है, उसका व्यू बना नहीं है. फिर ऑन क्रिएट व्यू, ये मेथड के अंदर जो है, ये ऑन क्रिएट व्यू मेथड है जहाँ पे हम लोग हमारे फ्रेगमेंट को एंड हमारे लेआउट को दोनों को साथ में हम इन्फ्लेट करते हैं. इन्फ्लेट करने का मतलब क्या है, दोनों को साथ में नो हम बोलते हैं कि सुन फ्रेगमेंट, ये तेरा लेआउट है, तू इसे बात कर. ठीक है, लाइक वही लाइक काइंड ऑफ ब्लाइंड डेट टाइप. ठीक है, सो ऑन क्रिएट व्यू वो हो गया जहाँ पे हम हमारा लेआउट को इन्फ्लेट कर देते हैं. एंड देन वी हैव व्यू क्रिएटेड. अब ये वो वाला फंक्शन है जहाँ पे टिपिकली हम लोग जो है ना, हमारा जो व्यू है हम उसको बाइंड करते हैं. मैं लिखा है कि दिस इज कॉल्ड आफ्टर द व्यू इज क्रिएटेड. इन दिस मेथड यू वुड टिपिकली बाइंड अ स्पेसिफिक व्यू टू द प्रॉपर्टी बाय कॉलिंग फाइंड व्यू बाय आईडी. ठीक है, तो अभी हमारा फ्रेगमेंट और व्यू क्रिएट हो गया. अभी उसके बाद में क्या आता है, उसके बाद में होता है चालू. अभी क्रिएट हो गया, क्रिएट करने के बाद चालू तो करना है ना. तो जब चालू जब आपका फ्रेगमेंट स्टार्ट होता है ना, आपका फ्रेगमेंट स्टार्ट होता है, तब फंक्शन कॉल होता है कौन सा, ऑन स्टार्ट. ऑन स्टार्ट फंक्शन क्या है, ये ऑन स्टार्ट है कि हमें बताता है कि आपका फ्रेगमेंट ऑन स्टार्ट फंक्शन जो है ना, ये बेसिकली बताता है कि आपका फ्रेगमेंट चला गया इन स्टार्टेड स्टेट. ठीक है, जो फ्रेगमेंट हैज एंटर्ड द स्टार्टेड स्टेट. एंड देन वी हैव रिज्यूम. रिज्यूम कब होता है, जब आपका जो फ्रेगमेंट है वो फोकस लूज करता है, लाइक जब यूजर जो है कि जब यूजर जो है वो इनपुट जब यूजर आप देखते हैं ना कि जब हम एडिट टेक्स्ट में क्लिक करते हैं तो कैसा हमारा व्यू स्क्रॉल होता है, तो वो टाइम में जो हमारा फ्रेगमेंट है ना वो चले जाता है इन रिज्यूम मोड. ठीक है, एंड देन वी हैव ऑन पॉज. ऑन पॉज का बोला है जब आपका जो फ्रेगमेंट जो है वो वापिस से री एंटर करने जाता है. किसमें वो री एंटर करने जाता है, साइड में लाइक रिज्यूम हुआ, रिज्यूम के बाद पॉज हुआ, एंड देन उस पॉज के बाद वापिस चालू हो जाता है. ऐसा ऑटोमेटिकली रिज्यूम से उसी साइड में जम नहीं मारता. लाइफ साइकिल का जो है वो कॉल बैक का स्टेट क्या बोलते हैं, काइंड ऑफ साइकिलिंग है कि अभी ऑन स्टेट, अभी ऑन रिज्यूम, फिर अभी ऑन पॉज, उसके बाद वापस से ऑन स्टार्ट. सो ऐसा डायरेक्टली जम नहीं मारता है वो, उसे हर चीज करने के लिए उसे हर स्टेप बाय स्टेप करता है. ठीक है, एंड देन ऑन पॉज देख लिया क्या होता है कि ये वाले स्टेट के अंदर वापस से वो री एंटर करने जाता है इन अवर स्टार्टेड स्टेट. एंड देन वी हैव ऑन स्टॉप एंड ऑन डिस्ट्रॉय. सो ऑन स्टॉप क्या है कि जो फ्रेगमेंट जो है वापिस से क्लियर करने जाता है कि जो है कैसा समझाओ ना कि वो आपने पढ़ा हुआ ना कैसे लूप में चला जाता है. सो ऑन स्टॉप जब भी कॉल होगा ना, जब भी ऑन स्टॉप कॉल होगा, सो जो आपका फ्रेगमेंट रहेगा
वापिस चले जाएगा कहाँ पे, वो सीधा चले जाएगा यहाँ पे सीधे ऊपर ऑन क्रिएट में, ठीक है। वो वापिस आपको जो फ्रेगमेंट है वापिस से क्रिएट होगा, फिर वापिस से ऑन क्रिएट विच कॉल होगा, फिर वापिस से ऑन व्यू क्रिएट कॉल होगा। तो ऑन स्टॉप में क्या होता है कि ये सारा ऊपर नीचे वापिस से रोल मारता है। एंड देन वी हैव ऑन डिस्ट्रॉय। सो ऑन डिस्ट्रॉय व्यू में क्या होता है कि ये कॉल होता है राइट बिफोर आपका फ्रेगमेंट डिस्ट्रॉय, लाइक आपका फ्रेगमेंट डिस्ट्रॉय होने वाला है उसके पहले ये ऑनर को बोलता है, लाइक काइंड ऑफ मिली फ्रैक्शन सेकंड के लिए अलग जो फंक्शन है ज्यादा फंक्शन कॉल होता है। लाइक कभी कभी ऐसा भी होता है ना कि जब जब भी यूजर अपना ऑन डिस्ट्रॉय करने जा रहा है तो हम कुछ एपीआई कॉलिंग कर सकते हैं वो टाइम पे कि यूजर हाँ अभी यूजर लॉग आउट हो गया है, वैसा काइंड ऑफ स्टफ। सो वो लाइक एग्जाम्पल मे नॉट बी करेक्ट, बट या समझ लो अंडरस्टैंडिंग पर्पज कि ऑन डिस्ट्रॉय व्यू में क्या कर सकते हैं हम लोग कि यूजर चला गया लॉग आउट वर्जन में वैसा टाइम। एंड देन ऑन डिस्ट्रॉय क्या होता है, ये वाले स्टेज के अंदर आपका जो फ्रेगमेंट है वो टोटली डिस्ट्रॉय हो गया। अभी ऑन डिस्ट्रॉय में क्या करते हैं, यूजली हम लोग ऑन डिस्ट्रॉय के ना यूजली मेमोरी रिलीज करते हैं कि जो आपका फ्रेगमेंट में मेमोरी एंड सीपीयू को जो उसने किया था ना गेन का क्या रखा था अपने पास क्या जो उसने अपने अंडर रखा था फॉर यूटिलाइजेशन, वो सारा के सारा सीपीयू यूटिलाइजेशन एंड रैम यूटिलाइजेशन वो रिलीज कर देगा, ठीक है। सो ये था एक लाइक काइंड ऑफ यू नो ओवर व्यू हल्का सा। लाइक यूजुअली जो है हम इतने सारे व्यू यूज करते ही नहीं है जल्दी, अल्टीमेटली यूज हो लाइक जल्दी जो ज्यादातर हम कौन से व्यू यूज करते हैं ना, हम लोग ज्यादा यूज करते हैं जो ब्लू में है ना, जो ब्लू में है हम इनको हम जल्दी यूज करते हैं, जो बाकी ग्रीन में और रेड में हम इनको जल्दी यूज करते नहीं है, इसलिए मैं इसका रखा मैंने कलर कोटेशन रखा मैंने, ठीक है। सो कमिंग बैक सिंस वी हैव ओनली 2 मिनट लेफ्ट, ठीक है। सो अभी मैं आपको बताता हूँ कि हाउ टू क्रिएट फ्रेगमेंट। अभी फ्रेगमेंट भी क्रिएट वैसे ही होता है जैसे आप अपना क्रिएट करते हो क्या एक्टिविटी, ठीक है। सो कमिंग बैक मैं मिनिमाइज करता हूँ। सो वापिस से com.example.bloggy वाले पैकेज में जाइए, यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए एंड न्यू, एंड अब की बार एक्टिविटी ना सेलेक्ट करना, एक्टिविटी नहीं अब की बार सेलेक्ट करना क्या फ्रेगमेंट, क्या सेलेक्ट करना है फ्रेगमेंट सेलेक्ट करना है। अभी जब आप फ्रेगमेंट सेलेक्ट करेगा ना तो यहाँ पे कितना सारा यहाँ पे फ्रेगमेंट ब्लैंक है, फ्रेगमेंट लिस्ट है, फ्रेगमेंट विद व्यू मॉडल है, लाइक हमें बहुत सारे अलग अलग फ्रेगमेंट है। हमें कौन सा फ्रेगमेंट चाहिए, हमें चाहिए फ्रेगमेंट ब्लैंक, ठीक है। क्या करेगा ये एक जो है ब्लैंक फ्रेगमेंट को बना देगा, एंड सिमिलरली जैसा हमारा एक्टिविटी के अंदर हम लोग लेआउट बनाते थे ना वैसे सिमिलरली फ्रेगमेंट का भी लेआउट होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे नाम दो, हम यहाँ पे हम लोग नाम देते हैं क्या, लेट्स से हम लोग उसको नाम देते हैं क्या नाम दे, ब्लॉक लिस्ट फ्रेगमेंट, ठीक है। अभी हम नाम देते क्या ब्लॉक लिस्ट। जकी भाई आपका स्क्रीन फ्रीज है, स्क्रीन फ्रीज है, अरे यार मैं फक यार भूल गया। मैंने वो टैब स्टेक कर लगा था, मैं रियली सॉरी फॉर दैट। Entire screen, screen one share. So अभी दिख रहा है गाइस, so let you know just make me confirm कि यहाँ screen share हो रहा है। Yeah okay. Okay. So अभी हम हमें बात करते हैं कि हम लोग fragment कैसा बनाते हैं। So fragment हम बनाते हैं same like how we create activity. Activity कैसे करते हैं हम लोग, अभी go in our com.example.bloggy package, right click over here. ठीक है, राइट क्लिक कीजिए, इसमें जाइए न्यू पे एंड इंस्टेड ऑफ एक्टिविटी सेलेक्ट फ्रेगमेंट, ठीक है। यहाँ पे इंस्टेड ऑफ एक्टिविटी सेलेक्ट फ्रेगमेंट एंड इस फ्रेगमेंट के अंदर हमारे पास जैसे सिमिलरली हमारे पास जैसे एक्टिविटी के हमारे पास अलग अलग टाइप ऑफ एक्टिविटी थे, वैसे फ्रेगमेंट के भी हमारे पास अलग अलग बिल्डिंग टेम्पलेट्स है, ठीक है। सो लाइक यहाँ पे लिस्ट ऑफ लाइक अगर आपको एक ऐसा फ्रेगमेंट बनाना है जिसमें लिस्ट हो, अगर आपको व्यू मॉडल जो आप बाद में सीखोगे इस अगर अगर यूनिट थ्री में सीखोगे यूनिट थ्री का थर्ड पाथवे या फोर्थ पाथवे है, ठीक है। लाइक हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रेगमेंट है। सो अभी हम लोग क्या कौन सा फ्रेगमेंट यूज करेंगे, हम लोग यूज करेंगे ब्लैंक फ्रेगमेंट, ठीक है। द क्लिक ऑन फ्रेगमेंट ब्लैंक एंड सिमिलरली हाउ एक्टिविटी यूज टू हैव इट्स ओन लेआउट, सिमिलरली ईच एंड एवरी फ्रेगमेंट हैज इट ओन एसोसिएटेड लेआउट। सो फर्स्ट लेट नॉट लेट जस्ट गिव द नेम टू अवर फ्रेगमेंट, वी विल नेम इट हैज ब्लॉक लिस्ट फ्रेगमेंट, ओके। एंड इट इज it is assumed good or like it's a good practice to name your fragment as block list fragment, like and your fragment name with fragment so that other developer can get to know that yeah this Kotlin file is my fragment, this Kotlin file is my view model. So ye to na acha convention use karne ka ki last mein aap likho fragment, okay.
and then what and our fragment layout name will, our the name of our fragment layout would be fragment underscore blog underscore list, and then our source language would be Kotlin. Okay, so this is what you want, and then click on finish. Once you click on finish, then it will again just do the same. That is our it will just sync our Gradle. And once our Gradle project is completed sync, then I will show you guys. You know, abhi ke liye just we will change our main activity. Like in main activity, kaisa humko dekha tha na recycle view. Hum log usko change kar denge to our fragment layout. ठीक है. So यहाँ पे देखिए हमारा Gradle build sync हो गया. So अभी ये है हमारा क्या बोलते हैं हमारा ब्लॉक लिस्ट. ठीक है, ये है हमारा ब्लॉक लिस्ट का फ्रेगमेंट. अभी क्या करो, इसके अंदर जो भी है ना, जब भी आप फ्रेगमेंट बनाते हो ना, तो जो कुछ भी है अंदर सब के सब को उठाइए एंड डिलीट, नहीं चाहिए सब. ठीक है, एंड सिमिलरली जो भी ये बाहर लिखा गया है ये सब को हटाओ, नहीं चाहिए सब, यूजलेस कोड है. ठीक है, एंड तो अभी हम लोग जो है हम लोग अभी अपना अपने हाथ से खुद ही अपना अलग अलग जो है फ्रेगमेंट लिखेंगे. So same like how in our main activity, we use binding to bind our layout, like I'm binding use karta, so that we don't have to use that nonsense find view by ID. So similarly in our blog list or fragment we can use binding. ठीक है, हम लोग यहाँ पे binding use करते हैं. Binding आप कहीं भी use कर सकते हो, लेकिन इधर पे binding use करने का तरीका अलग है. So पहले आप क्या करते हो, आप जो एक private variable बनाते हो. और हाँ guys, प्राइवेट वेरिएबल जो आता है किसमें आता है, ये आता है हमारा तीसरा पिलर ऑफ ओप्स, वो है इनकैप्सुलेशन. मतलब क्या, ये ब्लॉक लिस्ट, जो ब्लॉक लिस्ट फ्रेगमेंट के बाहर कोई भी क्लास जो है प्राइवेट, जो भी आप वेरिएबल को या फंक्शन को प्राइवेट डिक्लेयर करेंगे ना, वो सिवाय ब्लॉक लिस्ट फ्रेगमेंट के और कोई भी फाइल और कोई भी क्लासेस या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट जो है उसे यूज नहीं कर पाएगा. ठीक है, माइंड यू आई एम सेइंग इवन ऑब्जेक्ट. ठीक है, ऑब्जेक्ट भी कॉल नहीं कर पाएगा वो वेरिएबल्स को. ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक बाइंडिंग का बनाता हूँ वेरिएबल. ठीक है, बाइंडिंग का एंड यू नो इट्स अंडर यू नो इट्स ये जो अंडरस्कोर में डाला ना, ये अंडरस्कोर में क्यों डाल देना, लाके बताने के लिए कि ये जो है ये हमारा प्राइवेट फंक्शन है. ठीक है, तो मैं करूँगा क्या, प्राइवेट वार बाइंडिंग एंड देन जो मेरा इसका क्या नाम था, मैं एक्टिव इसका एसोसिएटेड लेआउट कौन सा है, इसका एसोसिएटेड लेआउट है मेरा ये फ्रेगमेंट ब्लॉक लिस्ट. तो इसका नाम क्या रहेगा सर, लिखूंगा फ्रेगमेंट. तो मैं लिखूंगा क्या, फ्रेगमेंट. सो आना चाहिए फ्रेगमेंट ब्लॉक लिस्ट ब्लॉक. हाँ, तो देखिए अब देखो मेरा फ्रेगमेंट ब्लॉक लिस्ट का बाइंडिंग आ गया. देखो ना यहाँ पे ये जो है मेरा, ये क्यों बना, क्योंकि मैंने मेरे बिल्ड और ग्रेडल फाइल के ना इधर पे वापस से जो लोग सीधा डायरेक्ट थर्ड वीडियो में आए, ये इसलिए और क्योंकि मैंने मेरा कॉटलिन के बिल्ड और ग्रेडल के अंदर मैंने बिल्ड फीचर के अंदर व्यू बाइंडिंग एक्टिवेट किया. इससे क्या रहेगा कि जो भी मेरा नया लेआउट बनेगा उसका ऑटोमेटिकली ऑब्जेक्ट बनेगा एंड उसका ऑब्जेक्ट एंड होगा विद बाइंडिंग. ठीक है, लाइक उस फाइल का नाम एंड देन एंडिंग विद बाइंडिंग. ठीक है, तो यहाँ पे आया मैं, यहाँ पे मैंने कहा था फ्रेगमेंट लॉग लिस्ट बाइंडिंग. ठीक है, क्योंकि ये अभी आप बोलोगे देखिए कैपिटल कैपिटल क्यों आया, ये इसलिए आया क्योंकि अंडर स्कोप के बाद जो भी चीज, जो भी पहला अल्फाबेट रहेगा वो कैपिटल हो जाता है. ठीक है, सो एम मैंने क्या प्राइवेट वार बाइंडिंग. ठीक है, एंड देन नल सेफ्टी एंड देन इक्वल टू. ठीक है, मैं इसको पहले नल डिक्लेयर करूंगा एंड देन मैं वापस से क्या करता हूँ, प्राइवेट वार एंड देन बाइंडिंग. अभी देखो मैंने यहाँ पे बाइंडिंग में जो है मैंने अंडरस्कोर बना लिया. ठीक है, ये अलग है बाइंडिंग, ये अलग है, लगे दोनों अलग वेरिएबल है. ठीक है, बाइंडिंग डॉट गेट इक्वल टू अंडरस्कोर बाइंडिंग डबल एक्सक्लेमेटरी मार्क. अभी आप बोलोगे जकिया तूने ये क्या किया. सो एक टॉपिक होती है प्रोग्रामिंग में जो होता है गेटर एंड सेटर. अभी गेटर एंड सेटर क्या होता है ना कि जो भी फंक्शन कुछ चीज रिटर्न करता है ना, सो वो उसके वैल्यू का लाइक हम लोग उसकी लाइक ऐसा हो गया ना कि जो गेट होता है गेटर होते हैं उन लोग से हमें वैल्यू मिलती है. ठीक है, जो गेटर होता है हमें उनसे वैल्यू मिलती है एंड जो सेटर होता है वो वैल्यू शेयर करता है. ठीक है, बस इतना समझ लो क्या है, क्योंकि ये थोड़ा डिग्री का कहना कॉन्सेप्ट है, इसे जाऊंगा समझाने तो मुझे अलग ही दिन लगेगा. सो वी विल कवर कि व्हाट इज गेटर एंड व्हाट इज सेटर टुमारो, बट अभी के लिए समझ लो कि ऐसे जो है दिस इज हाउ वी यूज टू क्रिएट फ्रेगमेंट इन अवर ब्लॉग इन दिस इज हाउ वी यूज टू सेट बाइंडिंग इन अवर फ्रेगमेंट. ठीक है, एंड वी विल डिस्कस अबाउट दिस इन टुमारो बिकॉज अगर अभी करते बैठूंगा टाइम बहुत निकल जाएगा. ठीक है, सो यू नो अभी जस्ट मैं ना फास्ट कोडिंग करूंगा. We don't have much time, we have 4-6. So yeah,
एंड देन मैं क्या करता हूँ, मैं ना एक लेट वीडियो बनाता हूँ, लेट लेट इनिशियलाइजर विद ब्लॉक रिसाइक्लर व्यू. अभी मैं पहले लिख लेता हूँ, अगर बाद में बता कि मैं एक्चुअल में कर रहा हूँ यहाँ पे. ठीक है, तो अभी आपने देखा था कि मैंने यहाँ पे लेट इनिशियलाइज वेरिएबल यूज किया. अभी मैंने लेट इनिशियलाइज वेरिएबल इसलिए यूज किया क्योंकि जब आप फ्रेगमेंट बनाते हो ना, जब आप फ्रेगमेंट बनाते हो, सो आपका जो भी व्यू लगता है ना बाइंडिंग में, वॉट एवर व्यू यू आर यूजिंग इन बाइंडिंग, आप पहले उन्हें लेट इनिशियलाइज कर. जब लेट इनिशियलाइज क्या होता है कि इसको डिक्लेयर कर दो, इसको डिक्लेयर कर दो, लेकिन मैं इसको इनिशियलाइज बाद में करूंगा. अभी इसका इससे क्या होगा, इससे जो है आपका ऐप जो था फास्ट हो जाए. कैसे, क्योंकि डिक्लेयरिंग में टाइम लग. देखो ना, अगर एक काम मैं पहले कर दूं और आधा काम बाद में करूं तो थोड़ा फास्ट होगा ना, इंस्टेड ऑफ मैं पहले ही लाइक इमेजिन करो, मेरे पास 2 सेकंड का टाइम दिया किसी ना, लाइक जस्ट अज्यूम अ हाइपोथेटिकल सिचुएशन कि मेरे को किसी ने 2 सेकंड का टाइम दिया. अभी उसके अंदर, या फिर चलो लेट्स गो विथ रियल लाइफ एग्जाम्पल, वेन एवर यू गो फॉर हैकाथॉन, सो आप हैकाथॉन के पहले ही अपना कुछ कोड, लाइक बेसिक जो कोड का स्ट्रक्चर होता है, जो प्रोजेक्ट होता है, आप पहले ही हैकाथॉन चालू होने से पहले कुछ बेसिक कोडिंग करके रखते हो ना. वो क्यों क्यों करते हो, क्योंकि जब आप जब आपका हैकाथॉन चालू होगा सो आपका टाइम बचे. तो सिमिलरली हम जो है डिक्लेरेशन पहले कर लेते हैं, हम लोग लाइक डिक्लेरेशन हम लोग यू नो लेट इनिट फंक्शन यूज करते हैं ताकि हमारा जो है फंक्शन वेरिएबल है ये पहले डिक्लेयर हो जाए, एंड देन बाद में इसको बाद में जो है हम करें इनिशियलाइज. ठीक है, इससे क्या वैसे टाइम बचेगा. और अभी आपको याद होगा जो मैंने बताया था हमारे पीपीटी था, तो इस पीपीटी के अंदर कहाँ पे हमारा जो है व्यू बाइंड होता है, हमारा व्यू हमारा जो है ऑन क्रिएट व्यू के अंदर हमारा लेआउट जो है वो हमारे फ्रेमलिंग के साथ बाइंड होता है, राइट. हमारा लेआउट है वो हमारे फ्रेमलिंग के साथ बाइंड होता है, इन्फ्लेट होता है, सॉरी, हमारा लेआउट जो है हमारे फ्रेमलिंग के साथ इन्फ्लेट होता है. एंड इन अवर ऑन व्यू क्रिएटेड इधर पे जो है वी वुड टिपिकली बाइंड स्पेसिफिक व्यू टू प्रॉपर्टीज, समझा. तो क्या होता है कि ऑन व्यू क्रिएट के अंदर जो जो भी काम होता है ना, मेन काम जैसे कि अगर समझो कि हम हमारा टेक्स्ट व्यू, ठीक है, तो मुझे टेक्स्ट व्यू का टेक्स्ट को डिक्लेयर करना है, तो वो सारा का सारा काम जो होता है वो होता है ऑन व्यू क्रिएट. लाइक अभी समझेगा नहीं आपको, लाइक जैसे हम थोड़ा फॉलोअप करो मेरे को, आपको भी समझेगा धीरे धीरे कि एक्चुअल में हो रहा है ये सब, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है. ठीक है, एंड देन वापस से मैं कहूँगा कि आप प्राइवेट लेट इनिट, तो जितना भी जगह अभी मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आता है, ठीक है, मेन एक्टिविटी में. अभी इस मेन एक्टिविटी के अंदर मैं कौन से 3 व्यू यूज कर रहा हूँ, लाइक यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे मैं अपना रिसाइकल व्यू को बाइंड कर रहा हूँ, अपना पॉपुलर रिसाइकल व्यू को बाइंड कर रहा हूँ, एंड मैं अपने फ्लोर बटन को बाइंड कर रहा हूँ, है ना. लाइक देखो ना, यहाँ पे सारा काम चल रहा है. सो अभी मेन एक्टिविटी के अंदर क्या होता था, हम मेन एक्टिविटी के अंदर हम लोग ऑन क्रिएट के अंदर, लाइक ऑन क्रिएट देखो ना यहाँ पे कहा गया, सो देखो यहाँ पे कैसे ऑन क्रिएट है. सो जो लाइफ साइकिल फ्रेगमेंट के पास होती है ना, वही सेम डिप्लोर लाइफ साइकिल जो होती है हमारे हमारे एक्टिविटी के पास भी रहती है. ठीक है, सो ऑन क्रिएट जो है हमारा एक्टिविटी के पास भी रहता है. सो जब मेरा एक्टिविटी ऑन क्रिएट मोड में था, मैंने ये सारा का सारा काम मैंने एक्टिविटी के ऑन क्रिएट के टाइम में कर लिया था, लेकिन फ्रेगमेंट में ऐसा होता नहीं है. फ्रेगमेंट क्या बोलता है, मैं लाइट वेट हूँ, मैं ऑन क्रिएट के टाइम इतना मगजमारी नहीं करूंगा, तो वो इतना मगजमारी ना करे, इसके लिए हम जो है पहले सारा का सारा जो है जितना भी व्यू हमें लगने वाला है आगे, ठीक है, माइंड यू माइंड यू, मैंने यहाँ पे बस वेरिएबल बनाया, ठीक है. अब मैंने यहाँ पे वो बनाया, क्या बोलते हैं, वेरिएबल बनाया, मैंने इस वेरिएबल को बाइंडिंग के साथ अभी तक मैंने बाइंड नहीं किया. देखो यहाँ पे मैंने प्राइवेट लेट इन इट वॉल ब्लॉग ये मैंने बनाया वेरिएबल, एंड इस वेरिएबल का मैंने टाइप दिया हूँ, ठीक है. देखो ये वेरिएबल का टाइप है, सो डोंट थिंक कि ये रिसाइकल व्यू जो है वो जो हमारा ये रिसाइकल व्यू हमारा वो ये मेन एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल का रिसाइकल व्यू से अटैच हुआ, अभी तक नहीं हुआ है वो, ये दोनों डिक्टो अलग है. ओके, एंड देन वी हैव अवर क्या हमारा था क्रिएट बटन, ठीक है, हमारा था क्रिएट btn, एंड लाइक थोड़ा सा और रुक जाओ, मेरे को मेरे भी फोटो के गलत दस कर रहा है. सो फ्लोट एक्शन, फ्लोट एक्शन बटन, ठीक है, एंड देन क्या करो यहाँ पे लिखो क्या ऑन क्रिएट. सो अभी क्या करूंगा मैं, जो ऑन क्रिएट फंक्शन है ना उसका मैं करूंगा ओवरराइट, इसको बस ऐसा रख लो, ठीक है, इसलिए कुछ करने की जरूरत नहीं है. And then we have क्या, we have our on create view, ठीक है. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने लिखा on create, तो यहाँ पे on create में चौथा वाला आ गया on create, हाँ पांचवा वाला था मेरा on create view,
ठीक है, तो मैं इसको ओवरराइड करूंगा। अभी मैंने क्या कहा था, ये है वाला फंक्शन, ये है वो वाला एरिया जहाँ पे आपका जो होता है क्या बोलते हैं व्यू जो होता है वो आपके लेआउट के साथ बाइंड करता है, ठीक है। ये है ऑन क्रिएट जहाँ पे आपका फ्रेगमेंट एंड आपका लेआउट दोनों आपस में मिलते हैं, ठीक है। तो क्या करूँगा यहाँ पे, बनाऊंगा क्या, मैं करूंगा अंडरस्कोर बाइंडिंग, ठीक है। ये जो मैं ऊपर था बाइंडिंग वाला फंक्शन जो अभी क्या है नल है, ठीक है। जो मेरा फ्रेगमेंट नहीं आ रहा प्राइवेट बाइंडिंग है, ये मेरा नल है। इसको मैं क्या करूंगा, इसको बाइंडिंग करूंगा इक्वल टू क्या, अभी बाइंडिंग कैसे करूंगा, जो मेरा नाम था ना देखो ये क्या था, फ्रेगमेंट ब्लॉक लिस्ट बाइंडिंग, राइट। क्या था यहाँ पे मेरा फ्रेगमेंट ब्लॉक लिस्ट बाइंडिंग, मैं सिमिलरली यहाँ कर लूंगा फ्रेगमेंट ब्लॉक लिस्ट बाइंडिंग डॉट बाइंडिंग डॉट इन्फ्लेट एंड देन यहाँ पे आएगा इन्फ्लेटर कॉमा कंटेनर कंटेनर कॉमा फॉल्स, ठीक है। अभी ये सब क्या हो रहा है आप समझेगा तो नहीं आप लोगों को, लेट मी एक्सप्लेन क्या हो रहा है। तो मैंने क्या किया यहाँ पे, आप देखोगे जो हमारा जो ऑन क्रिएट व्यू था इसके अंदर जो है तीन आर्ग्यूमेंट है, ठीक है। तो जब भी ऑन क्रिएट व्यू हमारा एंड्रॉइड का कंपाइलर कॉल करता है ना, तो वो जो है ये तीन चीज पास करता है। एक होता है इन्फ्लेटर की जो है ऑब्वियसली जो हमारा लेयर इन्फ्लेटर है वो, एंड देन वी हैव अवर कंटेनर जो हमारा व्यू ग्रुप है। अगर आपको जानना है सब क्या है तो कल की रिकॉर्डिंग चेक कर लेना, वहाँ पे मैंने सब बताया कि लेयर इन्फ्लेटर क्या होता है, व्यू ग्रुप क्या होता है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, और अगर आपको नहीं समझाना तो बस इतना समझ लो कि ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन में हम लोग हमारा जो था फ्रेगमेंट एंड हमारा था बाइंडिंग, हम इन दोनों को आपस में बाइंड करते हैं, ठीक है। जो हमारा फ्रेगमेंट था, हमारा लेआउट था, हम उन दोनों को यहाँ पे हमने इन्फ्लेट किया है, ठीक है। एंड देन यहाँ पे हम क्या कहते हैं कि वॉल व्यू, ठीक है, वॉल व्यू इक्वल टू क्या, बाइंडिंग डॉट रूट, ठीक है, एंड देन रिटर्न व्यू, ठीक है। और अभी आप बोलेंगे देखिए यहाँ पे क्या ये हगामत हुई है, सो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो यहाँ पे डबल कोलन के बाजू में व्यू है, मतलब क्या ये ऑन क्रिएट व्यू क्या करेगा, रिटर्न रिटर्न करेगा वैल्यू ऑफ टाइप व्यू, ठीक है, ये रिटर्न करेगा ऑफ वैल्यू टाइप व्यू। क्योंकि देखो ना हम लोग आपको मालूम ही होगा कि हम लोग फंक्शन के अंदर अगर फंक्शन के अंदर अगर जैसे फंक्शन टेस्ट हो गया, सो इस आर्ग्यूमेंट के बाद अगर हम जो भी लिखेंगे, ठीक है, आगे आर्ग्यूमेंट के बाद जो भी हम लिखेंगे इंटीजर इंटीजर लिखेंगे, सो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि ये जो हमारा टेस्ट वाला फंक्शन होगा ये करेगा रिटर्न, ये रिटर्न करेगा इंटीजर की वैल्यू, ठीक है, ये रिटर्न करेगा इंटीजर की वैल्यू। वैसे ही सिमिलरली हमारा जो ये ऑन क्रिएट व्यू है ये क्या रिटर्न कर रहा है, ये रिटर्न कर रहा है टाइप ऑफ व्यू, ठीक है। तो इसलिए हमने यहाँ पे व्यू हमने पास किया। और अभी व्यू क्या होता है, व्यू होता है आपका ये जो लेआउट है ना, जो भी आप लेआउट बनाए कहाँ जाइए, हाँ ये जो है ये आपका व्यू है। तो ये इतने इसने इसको रिटर्न किया एंड देन वी हैव कहाँ गया हमारा ऑन डॉगलेस व्यू एंड देन बाइंडिंग व्यू, ठीक है। सो आई थिंक आज के लिए इतना काफी रहेगा, लाइक टाइम बहुत निकल रहा है, 4:15 हो गया। सो आज के रिकॉर्डिंग के लिए इतना काफी है, हम लोग कल जो है इस पार्ट को कंटिन्यू करेंगे, टुमारो वी विल कंटिन्यू दिस फ्रेगमेंट पार्ट, एंड कल मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कैसे आप जो है लेआउट की जो हमारा मेन एक्टिविटीज है इन सबको कैसे आप चेंज कर दोगे यूजिंग क्या बोलते हैं आपका फ्रेगमेंट, लाइक इसको पूरा ट्रांसफर कैसे करोगे। एंड हाँ मैं एक चीज बताना भूल गया, जो अभी सीन हमने लाइफ साइकिल के बारे में पढ़ लिए ना, हमने सीन लाइफ साइकिल के बारे में पढ़ लिए है, सो मैं इस वेट इसका इंतजार कर रहा था मैं, सो यहाँ पे ये जो क्या फिनिश, ठीक है। तो अभी आप देखोगे कि जब हमने हमारे एप्लीकेशन था ये वाला, ठीक है, हमारा एप्लीकेशन था यहाँ पे, जब अभी ये हो गया, ठीक है, हमारा डब ब्लॉग ही है तो ये खुल जाए सिर्फ। तो अभी आप देखा कि जब मैं वो ब्लॉगी का मेरा आ रहा था स्प्लैश स्क्रीन, उसके बाद मेरा ये मेन स्क्रीन खुला था, ठीक है, लेकिन जब मैं बैक की दबा रहा था तो तब भी ये ब्लॉगी आ रहा था, राइट। अब ये ब्लॉगी क्यों आ रहा था, ये ब्लॉगी इसलिए आ रहा था कि हमारा कहाँ गया ये। सो क्या हो रहा था ना कि खुल जा सिम सिम, हाँ। सो मैं वो पे बताता हूँ कि क्या हो रहा था कि ये है हमारा स्प्लैश स्क्रीन, ठीक है, ये है हमारा स्प्लैश, ठीक है, ये है मेरा स्प्लैश, ठीक है, ये है मेरा स्प्लैश। तो मैं अपना ऐप खोल कर मेरा स्प्लैश बना और स्प्लैश 3 सेकंड के लिए रुका, 3 सेकंड के लिए रुकने के बाद उसने इंटर्न को बुलाया, इंटर्न ने क्या किया, इंटर्न भाई साहब ने आए, इंटर्न भाई साहब हमारे, एंड उन लोग ने इंटर्न भाई साहब ने
हमारे ऊपर डाल दिए क्या एक्टिविटी में, ठीक है, उसने ऊपर क्या डाल दिया एक्टिविटी में, एक्टिविटी ठीक है, एक्टिविटी उसने डाल दिया, लेकिन लेकिन ये जो था मेरा स्प्लैश स्क्रीन था ये अभी भी बैकग्राउंड में बना रहा था, ठीक है, ये कहाँ चला गया था, हमारा स्प्लैश स्क्रीन था ये चला गया था हमारे, ये चला गया था हमारे ऑन रिज्यूम में, ठीक है, कहाँ चला गया था ये जैसे ही आपने हमारा इंटर्न बुलाया, ठीक है, जैसे हमारा इंटर्न आया, जैसे हमारा इंटर्न बुलाया और उसने ट्रांसफर किया हमें टू मेन एक्टिविटी डॉट केटी की एक्टिविटी में, तो जो हमारा था स्प्लैश स्क्रीन वो गया ऑन रिज्यूम एंड चला गया ऑन पॉज में, मतलब क्या, जो हमारा है वो फंक्शन, जो हमारा है आई मीन जो हमारा है स्प्लैश स्क्रीन की एक्टिविटी, वो बैकग्राउंड में है और अभी भी बैकग्राउंड में चल रही है, वो खत्म नहीं हुई है। तो जैसा हमारे फ्रेगमेंट के अंदर अगर हमें कोई भी फंक्शन को डिस्ट्रॉय करना है, ठीक है, अगर हमें कोई भी फ्रेगमेंट को डिस्ट्रॉय करना है तो हम क्या करते थे, हम बुलाते थे क्या ऑन डिस्ट्रॉय, ठीक है, जैसा ये ऑन डिस्ट्रॉय फंक्शन, इसको हमने बुलाया एंड हमारा फ्रेगमेंट डिस्ट्रॉय हो गया। वैसे ही सिमिलरली अगर आपको आपके स्प्लैश स्क्रीन को, अगर आपको आपकी एक्टिविटी को डिस्ट्रॉय करना है ना, तो उसके लिए क्या फंक्शन है, उसके लिए फंक्शन है फिनिश। सो क्या हुआ, हमारा ऑन हमारा जो है ऐप चला, ठीक है, हमारा हमने हमने हमारे ऐप में क्लिक किया, हमारा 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 जो था ऐप गया वो किधर पे गया, वो इधर गया, ठीक है, उधर आया एंड्रॉयड मैनिफेस्ट फाइल में, वो एंड्रॉयड मैनिफेस्ट फाइल में आया, उसे चेक किया कि ठीक है मेरा जो इंटरन फिलर है वो है मेरे स्प्लैश स्क्रीन में, हमारा एक्टिविटी को एंड हमारे लेआउट को दोनों को साथ में मिलाया, एक बार मिल गया तो उसने क्या किया, वो 3 सेकंड के लिए रुका, ठीक है, वो 3 सेकंड डिले किया, 3 सेकंड जैसे डिले हो गए उसने सीधा डायरेक्टली उसने एक इंटर्न बनाया, ठीक है, उसने जो है एक खबरी बनाया इंटर्न करके, ठीक है, उसने इंटर्न करके खबरी बनाया एंड देन उसने स्टार एक्टिविटी किया, ठीक है, उसने क्या किया स्टार एक्टिविटी किया एंड स्टार एक्टिविटी में उसे इंटर्न डाल दिया। अब जब हमारा इंटर्न ने, जब हमारा स्प्लैश स्क्रीन ने एक्टिविटी मेन एक्टिविटी को जब बुलाने जा रहा था ना, जैसी जैसी हमारा मेन हमारा स्प्लैश स्क्रीन ट्रांसफर हो गया मेन एक्टिविटी में, वैसे ही ऑन द स्पॉट हमने क्या किया, हमने फिनिश कर दिया, हमने बोला ठीक है भाई चला काम खत्म हो गया। So, अभी जब हम इसको करेंगे रीरन, अब जब हम इसको करेंगे रीरन तो देखिए क्या होगा, बस देखते हैं, लेट्स प्रे कि एरर ना दे, क्योंकि मुझे लग रहा है कि शायद वो एरर देगा फॉर माय फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट के लिए शायद वो एरर दे, शायद एरर ना दे। सो ये लास्ट टॉपिक है, इसके बाद हम लोग इन रिकॉर्डिंग बंद कर देंगे, ठीक है, हो जा रे हो जा, ठीक है। सो हमारा ऐप रिस्टार्ट हुआ, इंस्टॉलेशन चालू है, ठीक है। सो अभी हमारा स्प्लैश स्क्रीन आया, आएगा, हाँ ठीक है, स्प्लैश स्क्रीन आया, 1 2 3 चेंज हुआ है ना, हाँ ठीक है चेंज हो गया, ठीक है। सो अभी पहले क्या हो रहा था, पहले ये हो रहा था कि जब मैं बैक स्पेस दबा रहा था तो तब भी मुझे ब्लॉगी ऐप में ले जाता है ना, लेकिन अब जब मैं दबाऊंगा ना तो ये सीधा मुझे डायरेक्ट होम पेज में ले गया, क्यों, क्योंकि हमारा जो था ये एप्लीकेशन था वो आया, उसे स्प्लैश स्क्रीन दिखाया, स्प्लैश स्क्रीन दिखाने के बाद वो उसे इंटेंट के थ्रू यहाँ पर आया, ठीक है, उसे इंटेंट के थ्रू यहाँ पर आया, इंटेंट एंड देन इट डिस्ट्रॉय दिस एप्लीकेशन, ठीक है, क्यों, क्योंकि हमने बुलाया था क्या, हमने बुलाया था फिनिश, जैसे फिनिश बुलाओगे आप, सॉरी फॉर माई हैंड राइटिंग, जैसे फिनिश बुलाओगे वो आपके एक्टिविटी को कर देगा क्या डिस्ट्रॉय, ठीक है, उसने पूरा एक्टिविटी हटा दिया, तो क्या हुआ, अभी हमारा बस बैकग्राउंड में ये वाली एक्टिविटी रन हो रही है। तो जिसे यूजर दबाएगा बैक स्पेस, जिसे यूजर दबाएगा ना बैक, वो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली चला जाएगा सीधा कहाँ पे, अपने होम स्क्रीन में, ठीक है, समझा कि क्या हो रहा है, अगर समझा तो चैट यस लिख दो, फिर हम लोग यहाँ पे एंड करते हैं, ओके गाइस, सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडे, इफ यू have any doubt you can just ask in group and then we can solve it over there, okay, so see you then, bye bye, recording stop ho jayega jaldi.